मेरा चश्मा होए मुर्शद वेख नर चाहू हे तन मेरा चश्मा होए मुर्शद वेख नर चाहू लूं लूं दे मुझ लख लख चश्मा एक खोला एक सजाहू हे तन मेरा चश्मा होए इतने अजठिया सब्र न आवे और किते वाली पजाहू मुर्शद दा दीदार है कहूं मैनू लख करोड़ा हजाहू ए तन मेरा चश्मा होवे बिस्मिल्ला नाम अल्लाह दा ओ बिलैना बारा हो नाल शफात सरवर आलम छुटसी आलम सारा हो पढ़ दरूद नबी सरवर दे जिस दा एक पसारा हो मैं कुर्बान तिन्हा की बहू जिना मिलिया नबी सहारा हो ए तन मेरा चश्मा होवे जेकर दीलम विच हुंदा सिर में जे क्यों चढ़ दे अठारह हजार जो आलम अगे हुसैन दे मर दे सादिक दीन तिन्हा दा जो सिर कुर्बानी कर दे सिर कुर्बानी कर दे शेरू आ गया तो फिर क्या होएगा नहीं शेरू शेरू आ वेख गुलेल पड़ के खलोता है पर मैं तो यह सुने कि अजकल शेरू सलमान को वसा के फड़ना चाहता है भाई यार बाग का मालिक केड़ा है शेरू वो किदे मैनू ओदे नाल एक बड़ा जरूरी काम है गल कर की काम में तेरे सामने खलोता है शेरू जवान ओ बोल सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम वो इत्ते मुंह करके तो गल कर मैं मर गई शेरू तू एली पड़ नहीं छोड़ तेरा बेड़ा तर गया सलमा अच्छा हम तो चोट ला गई है ना कोई गल नहीं फिर त्या होगी ना नहीं शेरू नसो नहीं खबरदार नसो नहीं दसिया तो गुलेले मार मार कर नक भन देंगा लाला शेरू साडा के कसूर है सानू तो सलमा इतने घेर के लैन दिया ओनू फड़ना फिक्र ना करो फड़ना तो उसे ही चोर नू है मैनू यकीन होना तुहानू छुडाण जरूर आना ते ओनू भी पता जो छुडाण ना आई तो शिकायत ओहदे प्यो सूबेदारां नू कोल जानी है तुसीं हाली चल के तेरा गुलेले वट्टो चलो लगो अगे ओए इधर मरो इधर किधर मुंह कर गई माल्टियां दे बूटियां जांदियां ने पांपां के चल चल सलमा जवान हो गई तो ता किया है वो साड़ी बेटी है तन तो पता ही है कि ऐसी इस पिंड सिर्फ जिम्मेदार ही नहीं बल्कि मैं रिटायर्ड फौजी सूबेदार भी हाँ सूबेदार साहब तुसी ऐसले किसी मिलिट्री की छोड़ च नहीं खलोते अपने घर के जवान धी के बाप हों की हसीत खलोते हो राजा सू याद है
ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਸਲਮਾ ਬੇਟੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਸੂਬੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਘਰ ਅੱਛਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤੇ ਬਾਹਰ ਅੱਛਾ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤੇ ਤਾਂ ਵੀ ਮੁਸੀਬਤ। ਮੈਂ ਘਰ ਤੇ ਬਾਹਰ ਦੋਵੇਂ ਅੱਛੇ ਲੱਭ ਲਾਂਗਾ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਘਰ ਹੈ ਉਹਦਾ। ਹਾਂ ਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਜੂ। ਹਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਨਾ, ਬੜਾ ਜਵਾਨ ਖੂਬਸੂਰਤ ਔਰ ਬੜਾ ਕਾਸ਼ਤਕਾਰ ਵੀ ਕੰਮ ਸਮਝਦਾ। ਤੇ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਘਰ ਚੱਲ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਸੂਬੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਜਵਾਨ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੇਰ ਘਰ ਬਿਠਾਉਣ ਵਾਲੇ ਮਾਪੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪਛਤਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਰਾਜਾ, ਤੂੰ ਹੁਣ ਚੱਲੋ। ਖਾਨਾ ਦੇ ਖਾਨ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਰਾਜਾ। ਹਾਂ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੋਣਾ ਤੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਚੌਧਰੀ ਜੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜੇ ਗਰੀਬ ਮਸਕੀਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਨ ਦਾ ਹੱਕ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਸੂਬੇਦਾਰ ਹੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਆਇਆ ਵਾ। ਉਹ ਬਈ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਉਲਿਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਪੇ ਸਮਝਦਾ ਕਿਉਂ ਸੂਬੇਦਾਰ ਜੀ ਕੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਬੇਟਾ, ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ। ਅਰਸੇ ਚੌਧਰੀ ਜੀ, ਕਿ ਸੂਬੇਦਾਰ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਧੀ ਜਵਾਨ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹਜੂ ਆਣ ਖੈਰ ਨਾਲ, ਪਰ ਉਹ ਇਸ ਪਿੰਡ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਪਿੰਡ ਮੁਰੱਬੀਆਂ ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜੀ ਦਰਅਸਲ ਜਾਹਲ ਅਨਪੜ੍ਹ ਆਦਮੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਲੜਕੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲੜਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਹਿੱਕ ਤੇ ਮਾਰਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਫੌਰਨ ਸਮਝ ਜਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਤੇ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਹੋਵੇ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸੂਬੇਦਾਰਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਕੋਲੋਂ ਚੰਗਾ ਵਰ ਲੱਭ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਕਿਉਂ, ਠੀਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ, ਇਹ ਤੇ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਹੀ ਦੱਸੇਗੀ ਇਹ ਆਪਾਂ। ਓਏ ਉਹਨੂੰ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਦੇ, ਬਾਹਰ ਆਵੀਂ ਜ਼ਰਾ ਚੌਧਰੀ ਹੋਰੀ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨੀ? ਲੈ ਹਾਂ ਐਵੇਂ ਠੀਕ, ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਂ ਵਾਂ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਨਾ ਕਵਾਂ ਠੀਕ ਉਨੀ ਦੇਰ ਉਹ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਰਾਜਾ? ਅਰੇ ਹੁਣ ਤੇ ਗੱਲ ਦੋ ਵੱਡੇ ਮੂੰਹਾਂ 'ਚ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਆਪੇ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਓ। ਗੱਲ ਇਹ ਦੇ ਭਰਾ ਸੂਬੇਦਾਰਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਤੇਰੀ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਾਇਦਾਦ ਹੈ ਤੇਰੀ ਧੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਆਣੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਭੈਣਾ, ਇਹ ਐਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਗਰੀਬ ਭਰਾ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਵਿਆਹਣਾ ਪਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਧੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਕੁਝ ਦੇਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ ਨਾ। ਇਹ ਤੇ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਔਰ ਇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਫੇਰ ਵੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਆ। ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਦੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਦੀਨਾ, ਤੂੰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਪੇਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ। ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਣ ਤੋਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਵਾ, ਭਲੀਏ ਲੋਕ ਤੂੰ ਆਪੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਸ਼ਰੇ ਚ ਕੱਢ ਸ਼ਰਮ, ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਧੀ ਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਦਵੋ, ਮੈਂ ਨਿਹਰੀ ਮਈਏ ਤੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਨਾ ਲਿਆਣੀ, ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤਾਜੂ ਦੇ ਅੱਬਾ? ਆਹੋ ਆਹੋ ਭਾਈ, ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੇ ਮਈਏ ਧੀ ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਸੂਬੇਦਾਰ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ ਸਲਾਹ ਕਰ ਲਾਂ, ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ? ਆਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਸੂਬੇਦਾਰ ਭਾਈ, ਇਸੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਇਸੇ ਨਾਲ ਹੀ। ਮੈਂ ਤੇ ਭਾਈਆ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ। ਵੇਖੀ ਨਾ ਹੁਣ ਕੀਤੀ ਨਾ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਤੇ ਸਲਾਈ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਉਹ ਘਰ ਜਵਾਈ ਬਾਤ ਹੋਏ। ਓ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ ਤੋਬਾ, ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਆਪਾਂ, ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਖਦੇ ਨੇ ਅਹ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਜਵਾਈ, ਉਹ ਵੀ ਕੁੱਤਾ। ਓਏ ਕੁੱਤਿਆ, ਆਪਣਾ ਪਟਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਚ ਪਾ ਦੇ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਤੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਤੇ ਆ ਗਈ। ਫਰਕ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਭੌਂਕਾਂਗਾ ਮੈਂ ਤੇ ਰਾਤ ਤੂੰ ਖਾਏਗਾ ਲਾਹ ਦੇ। ਵੇ ਛੋਟੇ, ਇਹ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਿਆ? ਜੋ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਏ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਘਰ 'ਚ ਕੁੱਤਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਨੇ ਨਾ, ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਜਵਾਈ ਜੋ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੂੰ ਆ ਮੇਰੇ ਜਵਾਨ ਅੱਗੇ, ਸਮਝ ਲੈ ਤੇਰਾ ਕੀ ਮਕਾਮ। ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਟਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਗਲੇ 'ਚ ਵੀ ਲਿਆ ਕੇ ਪਾ ਦੇ, ਵੇ ਛੱਡ ਦੇ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਗਲੇ 'ਚ ਪਟਾ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣ ਦੇਂਦਾ ਇਹਦਾ। ਉਹ ਛੱਡ ਦੇ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਗਲੇ 'ਚ ਪਟਾ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਮੇਟੀ ਵਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਕੁਚਲਾ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਵੇ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁਚਲਾ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕਿਉਂ ਟਟਾਉ ਨਾਲ ਜੀ ਨੌਕਰ। ਅੜੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ। ਵੇਖੇ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਲਾਲੇ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਲੈਂਦੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਟੁਰ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਆ ਲਾਲਾ ਤੇ ਖਾਇਆ ਸੱਲਾ। ਵੇਖ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਵਾ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਉਹ ਲੜਾਕਾ ਤੱਪੜ ਜਿਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਤੇਰਾ ਲਾਏ ਲਗ ਪਿਓ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਝੁੱਟੋ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਕਿਵੇਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਵੇਖੇ ਨਾ ਅੱਜ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਆਇਆ ਸੀ ਸੂਬੇਦਾਰ ਦੀ ਧੀ ਸਲਮਾ ਦਾ। ਅੱਛਾ ਹਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਧਰ ਮੇਰੀ ਹਾਂ ਕਰਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਫੁੱਟਾ ਖਾਵਾਂ। ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਹਾਂ ਕਰਾ ਦੇਵਾਂ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਗਿਰਵੀ ਰੱਖ ਦਿਆਂ। ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਮੈਂ ਗਿਰਵੀ ਰੱਖ ਦੇਵਾਂਗੀ।
मेरी पूरी गल तो सुन दे ना, मुसीबत इस गल दी है तेरी बेबे ने सलमा दे रिश्ते तो भी इनकार कर दिता कर दे परां। मैं तो मुसीबत फस के वे ना इस कर दे मंजे दी दराना कस कस मेरे हथे छाले पै गए मैंने तू आजाद कर दे। देख मैं तेरे हाथ जोड़नी है अज तो बाद सारी मंडी दी अदवाना उधेड़ दवांगी मंजियां उन दवांगी चल हुण तू टुर आ अज चल गुलेले वटने पेंदे ते मजा आंदा आप तो वड्डी चलाक छूट ला गई ते सानू वखत ही चपा गई है। पागल दिया बच्चिया मेरे वल वेख दिया भी नहीं चंगा पहला मौका लगा सी नस जांदिया नहीं झूठ झूठ जाओ जरा। ओए मैं ते उन्होंने भाई इस वास्ते सी कि तू छुड़ाण वास्ते आवेगी समझ गई है। चलो कुड़िया दसो चलो मैनू भी नसन दे मैं कुड़ी नहीं। तू कुड़ी ते है पर नाल जहर दी पुड़ी भी है। जे मैं जहर दी पुड़ी है ना तो मेरी बांह छाड़ दे नहीं तो तेरी बांह भी जहर चढ़ जाएगा फिर पता की होएगा की होएगा झगड़ा वज जाए झगड़ा वज जाएगा तो फिर मैं तेरे नाल प्यार करने लग पवांगा। किड़ी खुशी है ये आली तो बाग उजाड़ तो बदले चल के गुलेले बाट खा सच चल गए लग चल गुलेले ना बटा शेरू सेवियां मटा ले नहीं तो तैनू मेरे प्यो का पता है ना। अब पता है तो ताई तेरी बांह फड़ ली है वो हक ते इंसाफ का कायल है जे इत्थे आ गया ना तो उन्हें मेरे नाल वध के तैनू सजा देनी है। जे तू मैनू सजा दे रही थी ना तो लोग मैनू सजाई याफ्ता आखणगे। भाजी भावे आखो सजाई याफ्ता भावे आखो आवास बाख्ता पर मैं शाम तू पहला नहीं जान देना चला बह के काम कर चल। हुकुम सुना दिता है कि अपील दी भी कोई गुंजाइश है 500 गुलेले वट जे तू शाम तू पहला पहला वट दी तो बाकी टाइम दी सजा तेनू माफ कर देंगा। अवे मैं इत्थे खलोता है जे नसण दा चारा कीता तो गुलेला मार के गिट्टा भन देंगा। ले गिट्टा भन देंगा किड्डा शौक है गिट्टा भनन दा तेरा काम कर देने औखा क्यों होना है। नाल नाल गल्ला भी करी जाओ ते नाल नाल काम भी करो खैर नाल एक वक्त विच दो काम किस तरह हो सकदे ने। मैं ते तेरे बाग विच इसलिए आनी आ कि तैनू प्यार करनी आ सच अल्लाह दी कसम झूठ ते नहीं बोलदी। ला फिर ते गल ही मुक गई नाले गलेले वट ते नाले बाग दी राखी भी कर। अच्छा काटी पता हूँ
सोची कुछ पैदा? कुछ भी नहीं यार राजा, मैं सोच रहा कि जिटे खलूस नाल असीं तीदा रिश्ता लैके गए उन्हां लोगों ने उड़े खलूस नाल साडे नाल गल नहीं की। कमाओ पुत्रां दे मापियां नूं अजकल रिश्तियां की कोई कमी नहीं, ते तियां दे मां प्यो भावें लख पति भी होण वह भी तुहाडे वांगर घर च सिर सुट के बैठे रहिंदे। तेरा मतलब है राजा कि कमाओ पुत्रां दे मां प्यो तियां दे रिश्ते नहीं लैंदे, वह अपने मुंडे नूं मूल वरते ने? तुसीं इह गल कोई सोचिए सूबेदार साहब, तुहाडे घर च किस चीज़ की कमी है? सुनी ने दौलत है, जायदाद है, पैसा है, तुसीं अपनी धी का बार हर कीमत खरीद सकते। नहीं राजा, इहो जिहे किते रिश्ते एक सौदा हुंदा ने, ते सौदा उह चीज़ है कि का खरीद के उन्हूं घर लै जाए, तो घर जाके उन्हूं सौदा पसंद ना आवे तो उह सौदे सौ नुक्स पा के ते वापस कर जांदा। की गल सुनो बेटी, तैनूं बड़ा साह चढ़िया है, किधरे पिटी परेड तो नहीं करके आई? नहीं अब्बा, वो है ना वो शेरू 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 बाग आ रहा। क्या किया उस कमीने ने? नहीं अब्बा, कमीनी हरकत तो मैं आप की है, मैं अपनी सहेलियों ले जाके वो बाग जा रहा था, फिर पता उन्हें की किया? की किया? वो सवेर तो लेके हूं तक मेरे को गुलेले बटाना गया, बस फिर मेरा डर लग गया, मैं झूठ ला के आ गई, उधर ही साह चढ़िया हो। मैं उस कमीनो ने स्पिन विच कर दिया। नहीं अब्बा, वो तो बंदा ही बड़ा चंगा है, सताया तो उन्होंने था आप सी। सानू की लोड़ है अब्बा मुटर दंदी। सानू की लोड़ है उन कटन दी। वो तो बंदा ही बड़ा चंगा है, सताया तो उन्होंने था आप सी। उदा गुनाह कोई नहीं सी, उन्हें सताया नहीं सलमा ने सी। राजा जी सरकार, ऐसा बड़े तीदा भर लप लिया, मैं हूं सलमा का रिश्ता शुरू ना करूंगा। माशाल्लाह, मैं भी तो यही सोचा सी। पता है क्यों? ऐसी तेज लाड़े जी तीरों नाराज भी नहीं कर सकते, जड़ा आदमी उन फुल दी सजा दे सकता वो निभा भी कर सकता है। बिल्कुल ठीक है, मैं हूं जवाब देने चलिया जी। जीती जा राजा, और ना पीट के मार बच्चों। ओए आ दारिया, ओ तेरे मेरा मोर अपनी चाची नाल ते नहीं मुकाया? ओ नहीं चौधरी, ओ चल नहीं तो ना सही जानना क्यों है, बैठ जा लस्सी पानी पिएगा कुछ? नहीं। चलो ये भी ना सही, पैसे ही बचे हूं तू ये दस ते आया किवें? ओ जेड़े पिंड तू अपने पुत्र नु मरबिया दे भेजे है ओ उथे साडी दुश्मन दी भैन नाल प्यार दी पिंगा उंदा रहे। ये पिंगा असी बड़ियां बधाईयां सा, अरे हुलारे लैन पूछ ली अपनी चाची कोलो। चाचा मैं कहना अपने मुंडे नु डक लै, मुद्द तां होईयां असी उस कुड़ी दे भरा नु फाह ला दित्ता सी, हुण जे तेरे मुंडे ने उस कुड़ी दी कोई मदद कीती ते फिर तू मैनू चंगी तरह जानना ओए मैं खरीद के मार सकता। गलां मैं बड़ियां कर सकना, खबरे मुंडे दी मां कित्थे आ, उहने आके टोक देना। चौधरी जी सलावा लैकुम। ओ वालेकुम सलाम, आवे बिठिया लावी जा रिया, ये मीठा सूबेदार दी धी दा रिश्ता मेरे पुत्र लई लैके आया है, ते जे उत्थे कोई खतरा है ना असीं इत्थे हां कर देने, की फर्क पैंदा है? ए चौधरी जी सूबेदार होवे ने ना कर दित्ती जे ते तुसीं अपने पुत्र दा किते होर ते बंदोबस्त कर लवो। सलामा लैकुम। उधरों ते ना हो गई, ये चंगी तरह जानना है कि सूबेदार नूं मैं चाचा कहना, जे सूबेदार वालों हां भी हो जाती तो मैं फिर भी ना अपराध नहीं सी। और तेरे पुत्र ने साडे नाल मत्था लाया तो तू चंगी तरह जानना है, और मैं खरीद के मार सकता। देख कौन जमे है मेरे पुत्र नूं खरीद के मारन वाला? वो मैं घसीट के मार सुटा। हुण गल कर रहा दे, मैं आप उन्हें खरीद के मारा। आ बढ़िया, जा मेरी बंदूक लिया, मैं गाली मुका देना। खलो जा दे, दे फिर बोलने लगते हैं। ओए तू मेरी, ओए मैं तो बोलना ही नहीं थी, मैं तो तेरी चाची दे मापियां लेख के दे बैठा आया। मासी मैं तेनू मां समझदे आ पे समझाना, तेरा कला कला पुत्र है, उन्हें कह दसू मौत नाल मत्था ना लाए, साडे दुश्मन दी भैन दा पिछा छड़ दे रिश्ते उन्हें होर बतेरे। की गल पे करना दारिया, तू मेरे पुत्र मार मत ते सही, मैं तेनू फड़का के रख दिया। ना दाजू दे अब्बा, साडा कला कला पुत्र है, तू लोड़े मौत ने मत्था ला दे, दारा भी कोई रहते नहीं ना। अल्लाह ते मैं ते पहला के आदा था, फिर दारा ही साडा पुत्र है, इन्हें को सानू पैड़ी मत देनी है, चंगी सलाह ही देनी है ना। दाने बदमाश ने मेरे वीर ने ते फाय लवा दिता है, हुण पता नहीं वो जालिम नु मेरे नाल की दुश्मनी है। तू उस दुश्मन नु अपने सज्जन दा नहीं सी दस्या? हाली ते मैं अपना दुख अपने सज्जन नु दसन आई हां। जे तू दुख ही दसना ते हस के गल कर, मैं तेरे दुख दा मुंह भी तेरे दुश्मनां वल मोड़ देंगा। पता ही ना ताजू, वीर दे मर जान तो बाद मैं इस पिंड विच कल्ली रहनी आ। ए कोई दुख ते मैनू ही रचो कि मैं अपना पिंड छड़ के तेरे पिंड आ गया, ते तू तां भी अपने आप नूं कल्या समझनी? कल्ली ना समझा ते की करां,
तेरे जमन वालिया ने मैनू इन्ना हक ही नहीं दिता कि मैं तेरा अपना दुख सुना सका। मेरे घर वाले मेरे मर्जी के खिलाफ नहीं चल सकते रजो। यही गल से अज मैं तेरे नाल करन आई हाँ। इस पिंड विच रह के जे तू मैनू कल्या ना रहन दिता ते सारे पिंड वाले गल्ला करनगे कि भरा नू फाए लवा के ताज नू घर बुला लिया सो। जे तेनू अपने मापिया ते इन्ना ही मान है ते फिर मैनू अपने घर लै चल ताजू। वो घर ही तेरा रजो, तू इन्नी उजुर्दा होकर क्यों गल करनी है। जिस दिन जिस वेले ते जिस कड़ी तेरी मर्जी होवे तू मेरे घर जा सकती है। चौधरी जी मजारे कहंदे ने असी सवेर दे बैठे होए आके हिस्सा बना दे, तू फिर इत्थे खलो कामिया। मैं हुणे आया रजो। तो दे बंदे लगे आ रहे ना। रखिया ते फिर अपने चौधरी नूं आख दवीं तू ते फसल दा हिस्सा बनाण टुर गया से सजना ते ओ सन मैं तेरे मापिया दे घर पर जावांगी। लगेगी तो ठंड पवेगी रजो। तेन जरा भी मेरे को छुड़ा तेरे भरा मंगवा लवा सकिया खरीद के मार। दौलत दे मान ते सिरां दे सौदे करन वाले याद रख हाली पंजाब की धरती तो गैरतां वाले वीर नहीं मुके। तू याद रख मुटिया हाली मेरे को भी दौलत नहीं मुकी। एक लख बंदा भी तेरा भरा बन के आवे तो मैं फाड़ लवा दिया। वे फिर भी याद रख मारन वाले नालों बचान वाला डाटा हुंदा है ओह मेरी शर्मा रखेगा। ओए जे जंगले तेरा सिर नंगा कर दिता तो याद रखी तेरी चीख सुनने किसे नहीं आना। वे मेरे देश दिया शर्मा वाली टहनिया सिर कज लैनगियां मेरा ते जे तू टहनिया तक भी ना पढ़न दिता ते मैं अपनी जन्म देन वाली मिट्टी नूं आवाज मारांगी। पैदा करन वाले दी कसम ते फिर ओ कबर बन के पत्ता रख लेगी मेरा। ओ जिस गैरत वाले नूं आवाज मारनी मार ले ऐसे ले दूंगा। ऐसे ले दुपट्टा ते कोई नहीं पहन मेरी ऐस पग नाल सिर कज लै ते एक पासे हो जा। शेरू ओए तू शेर ना भी कहंदो रब दी सौ गैरतमंद जवानों नूं कहंदे शेर ने। ओए मैं खरीद के मार सकता पहला है ते मन में मर्दूदा मैं जिस गैरतां वाली मिट्टी नूं आवाज मारी सी ओने मेरा सिर कजे के नहीं। ओ जिदे हत्था ने तेरा सिर कजे मैं ओदा सिर ही ला देंगा। Yeah.
पहला ये पूछ पैन मेरी मैं है कौन वीर दे रूप चाहे तो फिर किस हिसाब से पूछा कि तू कौन है चल आ पैन मेरी फिर अपने वीर का घर से वेख ला आजा लंघ लो पैन मेरी ते बुआ कोठा वेड़ा ते कंधा किसी गैर का घर नहीं तेरे वीर का घर है पैन मेरी लख शुक्र है वीर दे घरों पैर कटिया सी ते वीर दे घर ही पैर आ पाया इस घर तेरे पिछे आने वाला कोई दुश्मन भी तेरे वाल चोर रखी वेखेगा भैन मेरी तेरी इज्जत के सामने तेरे वीर की गैरत खलोती नजर आवेगी रहती दुनिया तक जीने वीर वे जे भैन बनी है तो बहुत ही लंबी उम्र की दुआ ना मंग भैन मेरी सह भावे थोड़े रह जा पर दुआ कर मेरी गैरत न मरे आमीन इज्जत ते बच गई है पर पता नहीं हुन मेरा प्यार कितने वे ओए मैं कुछ नहीं रचो कितने वे चौधरी तेरे जान तो बाद दारा तो दे बंदे कोड़ियां ते आगे सन ते बीबी रजो अपने कोड़े ते बैठ के तेरे पिंड वाली नस दी दारिया ओ चंदा ते मैं भी शेरू नू खरीद के मार छुड़ता पर हुन ओ ताजू ने नहीं छड़ना मेरा ख्याल है मेरे को ना ही पूछे तो चंगी गल है ओए मैं तेरे कोलों पूछण आया ओए सुन पिंड दा बच्चा बच्चा जानदा है शेरू तुहाडा पुराना दुश्मन है ओए मैं तेरे कोलों रजो दा पूछण आया तो फिर रजो नूं शेरू चुक के लै गए शेरू ओए मैनू तेरे इस धोखे दा पता नहीं सी ओए ओए ते लै फिर तगड़ा हो जा अज इक गैरतमंद जवान अपनी गैरत दा बदला लैण आ रही चलो इस पद खबर की मां को खबर करिए शेरू का प्यो उस बुढ़ी के भरा का कातल है वो अपने कसम नु बंदूक दे के उधर भेज देगी प्यो उन्होंने खरीद के मार सकेगा शेरू ओए मैं तेरे बेड़े खलो के ललकार रहा जे अंदर है तो बाहर आ जा ओए जे अपने आने का दस ही दिते ताजू ते फिर भी दस दे खाली हाथ नहीं आया ओए जे अज वाली कल जुबान नहीं मुक गई ते हथियार की लोड़ नहीं पैगी ओए ते मैं पूछना तू जेड़ी गल भी करना है जे ओ जुबानी ना मुकी तो फिर ते फिर जवाना दे खाली हाथ भी छवियां ते पर्चियां बन जांदे नहीं शेरू तन्नू ए दुख नहीं होवेगा कि मैं तेरे बुए ते खाली हाथ आया ओए ते फिर बुनू बाहर खलो के गल कर जे लोड़ पैगी तेनू ते पिछली पैरी घरों जाके हथियार ते लिया सकेगा पर मैं पूछना जिस मुटियार नु अपने घर लेके आया है ओए की रिश्ता बनाई होगा ते अपना ओए ताजू मैं उन और रिश्ता बना के लाया जिदे पीछे पंजाब तो गैरतमंद जवान अपना सिर दे देते हैं ओए ओ मेरी भैणी तेरे जे बहादुर दुश्मन को मैनू यही उम्मीद सी शेरू वीर जे बुरा ना मनाए ते तेरी इज्जत नु तेरी गैरत दे पीछे खिलार के एक गल मैं नहीं करनी है दिनार गल करने तो कोई अर्ज नहीं पैण मेरी है ये तेन पता लग ही गया कि तू ये दुश्मन की भैन है ताजू तू जिस वेले फसलों का नाम तुर गया सै ते तेरी इज्जत की राखी इस वीर के हिस्से आ गई सी इन्हें अपना सिर नंगा करके तली ते तार लिया ते ऐस पग नाल अपनी भैन का नंगा सिर कच दिता माशाला तेरे जे पास हूं दुश्मन भी अभी सलाम कर लिया है जा ताजू मेरा तो रजो का की रिश्ता है ये तो तू सुनी चुका है तो हूँ मैं गल तेरे नाल करनी है समझ गया शेरू यह गल हूँ तेरे नाल मेरा प्यो ही आगे करेगा मैं ये नाल गल करांगा मैं तेनु मार दियांगा गोली और ताजू ये तेरे मामे दे कातल दा पुत्तर है साडा दुश्मन है अब्बा जी एहो जे बाइज्जत दुश्मन तू ते सौ सज्जन भी मार दईए अल्लाह दी सौ फेर भी महंगा नहीं पर मैं तेरी मां दे दर नाल वादा करके आया मैं इहनू जीवे नहीं छड़ांगा ओए जे दर नाल वादा करके आया बुढ़िया ते फिर उहनू भी वाट मार लै ओए मैं तेरे जवान पुत्र दे मुंडे ते तुहाडे दोवां दी लाशां चुका के भेजांगा ए ते हुणे पता लग जांदा है अब्बा जी वीरा हाली ते इस करमा मारी पैन नूं इत्थे आया पहले ही दिन होया ते दूजे वीर ने नहीं मौत नूं कर लिया याद रखी पैन मेरी पंजाब दे भरावां दी गैरत हमेशा मौत दी तकड़ी ते तुलना जानती है अब्बा जी
खुदा का वास्ता जे इस वेले कोई गल ना करो। शेरू ते पुराने दुश्मन भुल के नवे रिश्ते की पहल पै करता है। जरा तो सोचो। चलो अब्बा जी चलो चलिए। चौधरी दारिया मैं ते दोवे दुश्मन कोई सज्जन बनते नजर आए नहीं। जिन्ना चिर बुढ़ा जाऊद है मैं ना तो दुश्मनों कभी सज्जन नहीं बन देंगा और मैं खरीद के मार सटांगा। आओ शराब के नाल नाल घुंगरों की चनकार भी सुनी। जिस वे घर कोई नहीं होंदा तो मैं इंज लगता कि मैं रांझा वा। फर्क सिर्फ इना कि वह मझा चारदा ही ते मैं बंदे चारना। ये भी ठीक ते जिस वे तेरी मां ते मामा घर भी होंदे ने ते वो दोवें मैनू कुत्ता समझदे ने। देख ले कुत्ता कुत्ते दा घर ही होंदा किवें भौंके। मैं कहा जी तुसीं छड्डो इस गल नूं अंदर चल के तो रोटी खाओ। ए ते मेरा मामा है। मामा आहो ते फिर एदा मूंह बूहे रखी मैं हड्डियां पाणियां ने। पुत्रा तू हड्डियां पाण दी गल करना मैं ते तेरियां हड्डियां पंडेलियां ने। च
चुप कर बे मामिया। चुप कर बेहद आती है। हदायत लिया। चुप। ओ को गैरत खा, तू इस घर का बेइज्जत साल है ते मैं इस घर का जवाई हां। गुस्सा ना खाओ मामा जी, एलो फड़ो तुसी रोटी खाओ खैर नाल। ओ तेरा बेड़ा गर्क होवे ओनू चूड़ियां ते मैनू सुक्की रोटी। नी मेरे भरा नू देनी है सुक्की रोटी ते चूड़ियां खवानी अपने खसम नू। ओ छेती नाल मुका है आ गई जिहड़ी खांदे नू वेख नहीं सकदी भावे अगला खे खांदा होवे। आहो मैं समझ गई हां ताडियां गल्लां, तुसी दोवें मेरे भरा नू गैर समझदे हो। मां ए वी किन्ने जुल्म वाली गल है, जिहनू तुसी जवाई बनाया होया है ओनू तुसी कुत्ता समझदे हो। ओए होए इस मामे ने ते बेबे ने मैनू इन्नी दफा कुत्ता कहा कि मैनू हुण भौंकण दी आदत पै गई। तो कोई गल मेरा भी जिस दिन दाल लगा क्योंकि मैं नमक हलाल कुत्ता वा इस मामे दी लत जरूर पालांगा। चुप कर वे टुट मरनिया, जिन्हां दा खाने उन्हां नू भौंकना है। तू है दस वीर लाला ते ताजू कित्थे ने? ओ खूह ते बैठे कुछ सलाह पै करदे ने। अच्छा ते हुण मेरे कोलों लुक लुक के सलावां करदे ने। ओए आहो छेती नाल जा किधरे प्यो पुत्तर कोई नेक सलाना कर लैन। तेन ते पता है कि तू कोल लेना होए ते लाला साडा ताजे दे आखे लग जांदा है। वे इस घर विच मेरा राज है, जो चाहांगी ओही होवेगा। अल्लाह दे हुक्म नाल। बस बस पुत्रा हुण जो तू चाहेगा ना ओहो ही करां। पर समझ लै तेरी शादी ओथे ही होवेगी जिथे तेरी मर्जी। गौर कर लो अब्बा जी किधरे ओ ना होवे ते मां आके ताडी फिर चाबी मरोड़ देवे। ओ मैं कोई चाबी वाला बावा की गल पिया करना है? तुसी चाबी वाले बावे नहीं पर कन्ना दे कच्चे जरूर। ओए ना ना मैं कन्ना दा कच्चा नहीं रहा ते ना ही रन मुरीद। ओए मैं छाती ते हाथ मार के कहना तेरा ब्याह उसे कुड़ी नाल करांगा जेड़ी शेरू दी भैन बन के आई है। ओ ते आई सो आई है। मैं क्या अब्बा जी जरा उधर ते देखो मां और इधर ही लगे आ रहे जे। हुण तुसी इहदे नाल आप ही गल कर लेना। ओ तेरी मां दी की जरूरत है मेरे सामने गल कर सके? वे बड़े जूतू हां की आखी मैं तेरे नाल गल नहीं कर सकदी। आहो तू मेरे सामने गल नहीं कर सकती। आज सुन ले मैं ताज दा ब्याह ओथे ही करांगा जिथे मेरे पुत्र दी मर्जी। देर होवे मर्जी वाले मुंह नु ते उस झूठी नूह नु जेड़ी ने बड़े नहीं देनी। वे ऐ ते सोच उस कुड़ी दे पिछे दारा बदमाश हट हो के पिया है। वे ओदे नाल पुत्र दा ब्याह करा के कतल कराना ही मुंडे नु। ओ मैं आप डकरे कर जाया उहनां दे गल कीती सू। वे चंगा भला सियाला हो के केड़े पासे टुर पिया है जरा सोच ते सही। उन्होंने उस कुड़ी को लेना है बदला। गल ते ठीक है मैं कोई पागल नहीं बदला जो उन्होंने लेना है। उन्होंने आना है बदला लेन ते तेरे पुत्र ने आगे बढ़ के उस कुड़ी नु बचाना है। ए कल्ला ते ओ बहुते सारे वे क्यों कत्ल कराना है पुत्र नु? गल ते ए भी ठीक है कत्ल ते ओ कर सकदे ने। ओ ताज पुत्रा ओ जनाई भाई गल समझ आ गई है अगा मिया तेन कत्ल नहीं कराना। मैनू जे अल्लाह ने बचाने अब्बा जी तो मैं बच ही जावांगा पर तुसी नहीं बच सकते है? जो मां ने क्या फट मन गए हो। वे मन्ने किवें ना मैनू ब्याह के नहीं लियांदा होया। आहो पुत्रा ये सच्ची गल है मैं तेरी मां नु ब्याह के लियांदा है। आहो ते नाले लिख के दित्ता है मेरे जम्मन वालियां नु ताडी कुड़ी नु कोई दुख नहीं होवेगा। ठीक है यार मैं अभी दे बैठा आया। ते रह भी मेरे ताज दी गल ओदा ब्याह मैं आप करांगी अपनी भैन दे घर। जा जाके तेरे प्यो नु प्यो नहीं समझे। आहो तो तेनू प्यो किवें समझदी और है मेरे मुंह चो गलत निकल गया तेनू जवाई किवें समझ सकदी। अरे वो पागल दी है पुत्रे मैं तो कहना चल नाश चलिए मैं सुनया आजकल तेरी दौड़ बड़ी तेज होई। देख छोटे तेरे को छोटा नहीं छोटे तेनू किन्नी बारी क्या मैं छोटा ना क्या कर मैं शौहर क्या कर मजाजी खुदा क्या कर चौधरी क्या कर खान साहब क्या कर सौरन कर जवाई कुत्ता क्या कर पर छोटा ना क्या कर। अपने तो किन्ने बड़े ना रख ले जो तू मेरा ना बिगाड़ के कहना ताजी है। गल जरा गौर न सुन चौधरी सूबेदार है ना उन्हें तुहाडे घर दी लड़ाई वेख के अपनी धी दा रिश्ता देने तो इनकार कर दिता है। राजा पर धी दा बार चुन लगे ओ फुल तो नहीं सुना कीती। ओ नहीं जनाब फौज दे तजर्बा कार होना जाना ऐसी तेरी जुरत गैरत हिम्मत देख के बहुत खुश होए। ऐसा अपनी बेटी नु कहता है कि ऐसा तेरी भैन नु अपनी बेटी बना लिया तू अपने आप नु कल्ले ना समझे। सलमान ने रखा बड़ी मेहरबानी। सलमा मेरी अखां च की वेखनी है? भैन दा प्यार हुण तू दस तू मेरी अखां विच की वेखी है? अपने वीर दा प्यार
हाय मैं मर गई, तैनू किस तरह पता लगा? अखां बड़ियां चलाक होंदियां ने सलमा, तू मुंह ते बोली नहीं पर तेरिया नजरां ने आराम नाल तेरी चुगली कर दी है। रब दा वास्ता ही शेरू नूं ना दसी। दसांगी ते नहीं पर पुछांगी जरूर, कहांगी जिदा सिर तेरी भैन ने कज्जिया वीर दे किधरे वो तेरा प्यार ते नहीं। तौबा या अल्लाह, अगर सब कुछ समझ गई। समझ गई समझ गई, सब कुछ समझ गई। सलमा की है? और मेरी गल तो सुन जा। ना मैं तेरी गल सुननी है ना ते ना मैं तेरे बाग में जाना है, तू सानू क्यों समझना? बड़े तोड़े करन लग पे हो जनाब। चंगा फिर तोड़ा ते तोड़े से। बखरा तोड़ा एक नखरा नाल गुस्सा बखरा, अस तैनु कीता है प्यार नी, अस तैनु कीता है प्यार नी, मिल के जमया मुन मारनी ओ है, मिल के जमया नून मारनी। चलू असी मन हारनी, चलो असी मन निहारनी, मिल के जमोया नू न मारनी ओ है, मिल के जमोया नू न मारनी। थोड़ा एक नखरा नाल गुस्सा बखरा, अस तैनु कीता है प्यार नी, अस तैनु कीता है प्यार नी, मिल के जमोया नू न मारनी ओ, मिल के जमोया नू न मारनी। शेरू तैनु ये सुन के बड़ी खुशी हुई थी कि मेरा अब्बा भी तन चंगा बंदा समझता है। चाचा सूबेदार फौजी बंदा है, जो पैड़ा का पुत्र भी हो तो नहीं कभी चंगा नहीं आखन वाला। अच्छा मैं जावा।
मैं कहना सूबेदार तू मेरा चाचा जरूर है पर शेरू ठीक आदमी नहीं। मैं तेरा चाचा जरूर हाँ पर दूजी गल तेरी गलत है शेरू बिल्कुल ठीक आदमी है। कोई उन्हें एक जवान कुड़ी नू भैन बना के घर रखे है ते अंदरों दी नीयत ठीक नहीं उहदे ते असी मिलिट्री जवानों नू परख दिया बुढ़े हो गए कोई होर गल कर। पर मैं सुनिया तू अपनी लड़की का रिश्ता उहदे नाल कर रहे हैं मैं रिश्ता नहीं होण देना मेरा भी तो कुछ आके ना। पर खुरदार पहले तो मैं अपनी धी की मंगनी कुछ देर नाल ही करदा पर जड़ा तू हूं हक जता दिता ना मैं अपनी धी सलमा का रिश्ता शेरू नाल जल्दी तय कर देना। यदा मतलब होया कि तू मेरी कोई गल नहीं मनी भाई मैं हूं शेरू खरीद के मस्त शेरू के नाल मैं अपनी कीमत भी दस जा उन्होंने मैं अपने कोल रख लांगा तो तेन खरीद के मैं मार छुटांगा मैं वेखांगा व्याह किस तरह होता तो मैं तेन जरूर दसांगा कि व्याह इस तरह होता देखा जाएगा। मिठिया जी सरकार ये मुंडा मैं जंग की वार्निंग दे गई तो मैं अल्टीमेटम कबूल कर ली मैं उस सलमा की शादी छेती कर देंगा। फिक्र ना करो सरकार तुसी हुकुम करो ना रानी तो उसका मुंह उतर कर देंगे। मिठिया हाय सीरियस सलमा की गल कुछ सुने खाली तो मैं यही सुने कि तू मैं कह रहे कुछ सुने वही वो तो मैं तेन कह सकना तू मेरे चाचे की धीजी हो शुक्र है रब्बा इस बंदे ने भी किसी मुत्यार नु भैन आखे वो भैन तो तू साडी रिश्ते च लगनी है ना वैसे तेरा साडा रिश्ता भी हो सकता है पर मैनू तेरे प्यो की समझ नहीं आई जरा तेरा रिश्ता शेरू नाल करना चाहता तो मैं रिश्ता नहीं होन देना। हो जाने दारिया एक बहादुर जवान का साला तो बन ओए मैं खरीद के मार सुटा ओनू जिन्ने एक मुटियार नु झूठी मुठी भैन बना रखे है। दारिया तेरी अपनी नीयत नहीं चंगी ते तेन चंगा बंदा भी चंगा किस तरह ला सकता है ते याद रख तू तो किसी ने भैन कह के भी भैन नहीं समझदा ते शेरू जिन्हें एक बार भैन आख दे तो फिर इस बाग वागू ओरी इज्जत का राखा बन जाता। ओए मैं खरीद के मां सुटा मैं देखांगा रिश्ता किस तरह होता है। बिस्मिल्लाह ले पुत्र मुंह मिठा कर अरे ती रानी पत्नी खा फुटिया तेरी भी मंगनी होवे कल मुबारक होवे मैं तुहानू बुजुर्ग समझ के कुछ बोल नहीं सकया सूबेदार जी यकीन मनो इस मंगनी तो बाद भी पहला मैं अपनी भैन ही टोरनी थी। तू फिक्र ना कर जवाना शगन तो पूरा हो ही गया मैं पहला रजो बीबी जोड़ी टोरा ना ते मैं कहनी है चाचा सूबेदारा मैं ते पहला अपने वीर दी घोड़ी दी वागा फड़ांगी। हजूर तुसी दोवां डोलियां ते दोवां जंजां दा दिन इक्को पक्का कर लो ते नाले रजो बीबी दा वागा फड़न दा चा भी पूरा हो जाएगा। वाह भाई वाह राजा बहुत अच्छी गल कीती बहुत अच्छी गल कीती ते नाले इक होर गल चौधरी शेर ममदार तुहाडे वल्लों सगन लैके मेरे नाल कौन जाएगा जिदे हाथा ने वागा फड़निया ने ओही अपने वीर दा शगन लैके जाएगी। हल्ट ओ बस वे बस ती राणी ने ते कमाल दी गल कीती है मैं इस मिठे नाले नूं ते छड़ जाना ते तुसी ती राणी नूं सगन देख दे नाल भेज देना। ओए मैं वेखांगा शगन लैके किवें जांदे ने ओए मैं खरीद के मार सट्टा। अच्छा बिजवाना मैं चलना मिठा भाई सब ठीक है ना। तू तो सना बंदा राजा तू ही दस मेरे वर्गा बंदा जी की पिंड में दुश्मनी होनू पहला भैन की डोली टोरनी चाहिए या अपना व्याह चाहना चाहिए। मेरे को सुन वीरा कि मैं तेरी कोड़ी दिया वागा पहला क्यों फड़निया चाहनी हाँ मेरे पहले वीर ने भी मनु अपने शगन का दिन नहीं सी वेखन दिता ते अल्लाह का वास शगनी ना कर। बीबी ठीक कहती है हूं तो सब कुछ हो एक दिन जाना ते नाले दारे च इनी हिम्मत नहीं रही कि तेरा मुकाबला करे। मैं तेरे को यह कहना है चौधरी कि तू मेरे खिलाफ गवाही ना दें बाकी शरू तो मैं खरीद के मार सकता हूं। गवाही तो देनी पड़ेगी तू साढ़े सामने पे आखना पर मैं खरीद के मार सकांगा। सुने आप दादा किस पासे लगा जा रहे हैं। नहीं चौधरी तू गवाही नहीं देगा। ओए आहो ते मैं ओ पढ़िया लोका मैं तेनू एक बार जो आख दिता है मैं गवाही नहीं दे सकता क्यों वड्या वो होर गल कर फिर आज की रात तू मेरी थोड़ी जी मदद कर तेरे पुत्र दे गल पैन वाली इस बलार चुन मैं हमेशा लिए दूर कर देगा। गल कर लो ओ तू बदमाश हो मैं शरीफ मैं तेरी मदद किवें कर सकना। की गल पिया करना है चौधरी एने तेरे पुत्र दे गलों बुला लानी है तेनू मदद करनी पेगी। आहो दादा आपा ठीक कहंदी है आहो गल हुण समझ विच आई है ना ओ मियां तेरी मदद करनी पेगी
तू जैसे कुड़ी चुकन आया ना मैनू बंदा घाल दे तो मैं बंदूक लेके आ जाऊंगा। बस फिर हूं मैं उन्होंने खरीद के मार सकता। सुन ले बेलिया, दुश्मन तेरे सजना दे की वार कर लगे ने। सुन ले छोटे, फिर तो मजा ही आ जाएगा। अब्बा दुश्मन वाल लड़ेगा तो असी सजना वालों एक डा के वार समा के अपनी जान बचा के चला गया चौधरी ते कल नू तुहाडे वर्गे लोग साडे नाल अपनी इज्जत वर्गी इमानता कदी टोरेंगे। क्यों किसी की इज्जत पिछे जान पै गवाना राजा, चला जा। मैं तेनू गरीब समझ के एक मौका होर देना। गरीब जरूर है चौधरी, पर बगैरत नहीं। मैं जीवन की जाने की बांह हाथ नहीं लाऊ देना। सिर चुक लो मुटियार। बेबे दाता, ऐ ते सोच जिन्हू तू इन्नी बारी चुकन आया वह किन्नी को वड्डी इज्जत है, जिदे लिए एक भरा कुर्बान हो गया दूजा दे पिछे सिर तरी रख के बैठा है। ओए मैं उन्हें भी खरीद के मार सुता। चुक लो इन्हू। चाचा आहो चुक लो सू, मैं फैल नहीं की दबका मारिया थी, मैं तुहाडे नाल आ गए। चुक लो इन्हू। ओए जिन्ने हथे दे बल वधे मैं उन्हें वट के गले डंग दिया। तू ताजू झूठ बोलता है, ये को कुहाड़ी भी नहीं देने कि हाथ बंधे देने। तुम इन आराम चुक लो, मैं ठलना खड़ा रहो। आई ओए सानू तेरी मां का हुक्म है। तू भी की प्यो में अबा पुत्र ते बदमाशी होने ते प्यो कंध पिछे आख लाते ने। मैं ते शरीफ पुत्र हाँ, तो एक मजलूम की इज्जत बचानी चाहना इन्ना तालवा को। गल तो ठीक है, तो मैं फिर तेरे वाल हो जाना। दवे गल सुन लो, तुम ये लड़ाई जरूर असं आए चुकन देनी कुड़ी। चाचा बुलावा चाची नू। भाई जरा उन्होंने बुला जाएगा मैं उन्होंने भी ढेर कर देंगा। उड़ा पुत्रा इन्हों, जो मैं आवाना तो एक अभी मन भी ला ली, मेरा भी विश्वास कोई नहीं है। की गल पे कर दो अब्बा जी, उडावगा तो हूने ना। आ जा मेरे पीछे खड़ो जा, तेरी कोई हवा नहीं ले सकता। चंगा वर्तू रजोले नहीं लभ सकता शेरू। आजा, उन्हें अपनी अमानत बचा ली। चोर दे पुत्र शिकमे भी रह गए। तू हूं कुड़िए जा, अस भी घर जाने काम हो गया। और मिठिया खैर सला निकलता क्यों जाना, जा लै जा कुड़ी। नहीं अब्बा असं भी जावे। और ना भाइया तू जा, तेरे आने तक जड़िया झाड़ा मैं पैनिया सन ना वह पै चुकी हो। तेरी मां नूं लिख के जो दिता है ना मुराद नूं। मैं दसना चाहना शेरू नूं अब्बा कि असी दोवें प्यो पुत्र तेरी इज्जत दे पाई वाला है। कोई दसने दी चाहिए, बड़ी सियाणी गल कीती। चलो फिर चलो, मैं तेरा पट्टी करा। जा जा, बड़ी मेहरबानी। चल कुड़ी। ए
अपनी अमानत सामभ लै शेरू। चंगा किता यार, अमानत आखी मिया, असी दुश्मना को बचा के लिया है अपनी धी नू। मैं अपनी अखा न सब कुछ वेख के आया चौधरी, ते हूं कहना यह चाहना जो धी आखी दिता ही तो फिर उन्हें अपनी धी बना लै। मैं आहो चाचा, प्यो ते भैणा ते धियां वार लभते ही हैं, ते मैं अज वेख लिया कि ताचू नालों चंगा वर नहीं लभ सकता। हां कर दे अब्बा। मैं ते हां कर दे हां, पर मैं समझ गया चाचा तू गल करदा करदा रुक क्यों गया। मेरे वालों आखदी मेरी चाची नू कि हमेशा रिश्ता मंगण वाले चोली खिलार के रिश्ता मंगते ने, पर मैं एक भैन का भरा बन के वे चोली खिलारण नू तैयार हाँ। ते जे मेरे को गलती होगी तो मैं माफ कर दे, ना ना करे। लखा ना किस तरह करेगी, मैं कोई लाई लागा पुत्रा। मैं कल ही तेरे को ब्याह का दिन पक्का करना वा शेर मुहम्मद, तो तू तैयारी कर ले मी चाचा। खादा नहीं। अरे बहू ना कर, तू चुप करके बह जा। जो मैं खादा है ना
तू भी खा ले। वो तू मोरा खादा होना तो मैं भी खा ला। तू मोरा ना खा, तू गैरत खा ले। हर वेले टिड़-टिड़ करता रहना है, तेन पता ही नहीं हुंदा बंदा की सोचता रहता, किस हालत बैठा हुंदा, अपनी पग पग लाई रखना। ओए गल सुन, मैं पता तेरी सोच का। हला भला बुझा दसा। हाँ। तू ये भी सोच नहीं है कि मेरा भी एक छोटा जा पप्पू हो, एक अमजद हो, एक जेदी हो, एक नू मैं गोदी च रखा। हाँ। एक नू कुर्सी ते रखा, एक नू मूड़े ते रखा। हाँ। एक नू गिरी रखा। गिर भी रखा? गलत कुछ सोच समझ के करया कर, मैं उन्हें क्यों गिर भी रखा? मैं फाके कर लवांगी, गिर भी नहीं रखांगी। मैं उन्हें सारे नू बहुत बहुत सारा लवा दूंगा। ओए पागल दी पुत्र, सारे नू नहीं, अद्धे नू अफसर लवा दें। ठीक है, ते अद्धे नू फाये लवा दें। फाये तेनू ना लवा दवा? मेरा मतलब नहीं समझ दी, वेख ना, सारे नू अफसर नहीं लवाना, ते जे लवा देंगी ना ते उन्हें यार ने मिलन आना। तू हैल ते जाहिल दे पुत्र, तेनू गल करन दी तमीज नहीं, ते ना तू गल कर सकना, ते मेरी बेइज्जती होएगी, मेरी औलाद दी बेइज्जती होएगी। अरे छोटिया, थोड़ा बहुत सीख लवांगी, पढ़ लवांगी, तमीज नाल गल करया करन, मेरा यकीन कर। उन्हें यार ने सही तरह गल कर सकन। हाँ, मैं तेरा इम्तिहान लांगा भी, हुणे मैं अपनी औलाद बेइज्जती नहीं होनी। मैं इम्तिहान च पूरी उतरंगी, तू जा ते सही। वो तू मगर आ मेरे उठ। तू अंदर चल। हला शाबाश, ते बुआ बंद कर ले, ते मैं इम्तिहान लेना शुरू करा। हला चल शाबाश। हाँ कौन है जी? अम्मी जी, मैं जेदी दा यार हाँ। सौ बिस्मिल्ला जी, आया नू पुत्र, वे तेरा की ना है? अम्मी जी, मेरा ना है असलम। जेदी किथे वे? अपने यारा दे नाल सैर करन गया होया पुत्र वे। अच्छा अम्मी जी, जिस वेले आए थे उन्हें कह देना तेरा यार असलम आया सी। हला पुत्र वे, जदों आएगा तेरा पैगाम जरूर दे दांगी। अच्छा अम्मी जी, सलाम अलैकुम। सलाम अलैकुम पुत्र जी। ओए सदके जावा, छेती ना बाहर आ, इधर आ। भाई वाह वाह वाह, ऐसा मैं कहने, तू एडी तमीज ना गा कीती है, ईमान ना, मैनू उम्मीद नहीं सी। मैं क्या तेरे जेदी पेजी भी की याद करेंगे कि उन्हां दी मां जाहिल सी? ओए मैं कहने, भाई तू इम्तिहान च कामयाब हो गई। मैं कह ताजी, मेरी एक गल होर याद रखी। हां, जिस वेले मेरे बच्चे कट्ठे अखां खोलन ना। वे छोटे, हौली गल कर, मेरा ख्याल है अंदर बेबे ते अब्बा भी कोई सलाह करदे पए ने। सलाह ते सवेरे दिन मिथन जाना है, ते बस फिर अरे ना शर्मिंदा कर, अब्बा रब दा वास्ता ही हुन इस गल तो फिर की ना, ते सानू चिड़की ना। अपनी गल ते पक्का रवी। ओए पागल जी, ए पुत्र, मैं कोई लाई लागा, मैनू कौन छिड़का सकदा? तू अंदर चल, ते वे फिर मैं करना की है। बस ठीक चल आप चल। ओए अब्बा, बेबे हनेरी आ गई, जिन्ने तेनू पैरों तो खेड़न दे, अम्मे पास किता कैम हो जा। ताज दे अब्बा, खैनल किथे चले हो? ओए ना नहीं, मैं छोटू ना चलिया, ताजू ते रजू दे रिश्ते दा दिन पक्का करन लई। हाय मैं मर गई, की हो गया तेनू? और मैं कोई लाई लग नहीं, मैनू हाय हाय करके ना सुनाई, मैं जो गल कीती ओ ते पक्का रवांगा। हां क्यों छोटू, उखड़िया तो नहीं? बिल्कुल नहीं उखड़िया अब्बा, तू ते पुरानी गड्डी वांगू जाम हो गया। अच्छा क्यों विच तुंगड़िया? हुन समझिया, ए मत तू दित्ती है दस दे अब्बे नू, तेरा खाना खराब होवे। अब्बा मुंह बंद कर ले, इस बेबे बादुआ दी बोरी दा वेखना मेरा केड़ा खाना आबाद जिहड़ा खराब करन डई है। ओए तू वहम ना कर छोटिया, मैं तेरा ही खाना आबाद करांगा, मैं हलदा नहीं। ते ना हल, याद कर ले, मेरे मापिया नु लिख के दिता होया है कि तू मेरी किसी गल दी मुखालफत नहीं कर सकदा। मैं ते हुनो कागज लेके चढ़ांगी कचहरी। ओ साडे लसूली चढ़ छोटू। समझ गया अब्बा, आ लिख के देन तो मारया गया, तेनू अंगूठा ला देना चाहिदा सी। वे मारया नहीं गया शतुंगड़िया, ऐ ते मारेगा शेरू नू, मेरे भरा दे कतल दा बदला नहीं तू लेना? ओए लेना ते चाहिदा है, ते फेर दुश्मन नू ओथे मार जिथे पानी ना लब्बे। ओए छोटे पुत्र जी, किसे एहो जी थां दा पता जिथे पानी ना लब्बे? आहो अब्बा जी, ओ गर्म थल जिथे बाजी ससी पानी पानी करदी मर गई सी, जिस वेले फायर ब्रिगेड ले पानी लैके पहुंचे सन ते अग बुझ गई सी। मैनू नी तेरियां गल्लां समझ आउंदियां, पर मैं ते कहना असीं हुण ओथे जाईए ही ना दवा कर। ले हुण ते सगों जाना चाहिदा है, ते जाके आख दे उस मुस्टंडे नू कि तेरी भैन दा रिश्ता सानू पुत्तर लई नहीं चाहिदा। ओ वेला वे छोटे, ते जाना बंद है, उन्हें की समझ के सानू रिश्ता जाना चाहिए? वे इस गल्ले अब्बा जी, तुसी किसे दी गल ते नहीं लगदे। तेरे नाल मेरा भरा जाएगा, ए शतुंगड़ा तेरे नाल मैं नहीं जान देंगी। ए भी ठीक है, ए मैनू जेड़ी गल दसदा भैड़ी दसदा, मैं चलें। ओ भाई किथे साड़ा साहब? की गल है जी पनवैया जी? ओ भाई साडे नाल ठीक नहीं, पैरा तेरा लगा है, चलिए चलो चल।
तू जाके छेती नाल शरबत पानी का बंदोबस्त कर, वो हुण बस आने वाले होंगे। अच्छा ओए घर ही है। तू भुल गया मेरी आपा नाल की वादा करके आए, वो ते तेरा कर देगी जैलूस ते भन देगी बत्तिया सारे चौंक दिया। की गल हुई है चाचा? सुन लगा मुंडिया, मैनू तो आ गई है गल याद, ना मैं तेरा चाचा ते ना तू मेरा भतीजा, ते हुण सुन लै अपना नतीजा, ये रिश्ता नहीं हो सकता। चाचा? ओ चाचा की, तेनू एक दफा जो आखिया, ये रिश्ता नहीं हो सकता ते नहीं हो सकता मिया। ऐसा तेरी चाची नू लिख के दिता है ना, सच्ची गल है। चलो मुंडिया ठहर जा चाचा, जे मेरे ते जुलम करके टुरी चलिया ते अन्नी गल जरूर दस जा, साड़ी चाची ने रिश्ता मंजूर किस तरह हो सकता है? ले ना समझ चाहन वाली कहड़ी गल है, तू उन्हें नजर ना आए, ये रिश्ता दूजे दिन नहीं हो सकता। चलो ठीक है, मैंने इस कीमत भी अपनी भैन बहनी मंजूर है, पर अपने ना दिसन तो पहला मैं जो तेरे दुश्मन मुका दिया। थानेदार जी, तुम इस गल से अंदाजा ला लो भी मारिया उन्हें सानू राती है, तो बंदा असी तुहाडे कोल सवेरे कर लिया। मैं तो हूं भी डरद्या डरद्या बयान दे रहा, जे राती मैं उन्हें प्यो पुत्रां कोलों माफी ना मंग लैंदा ते नाले ये ना कहंदा कि मैं सवेरे पुलिस नूं बयान नहीं देंगा, तो उन्हें सानू जानो मार देना सा। जे और झूठ क्यों बोलना बदमाशा, चुकन तो तुसी मेरी भैन नूं लगे सब, तो मैं तुहानूं सारिया नूं मारिया, और ते ना उन्हें बेगुनाहां दा क्यों लखांदे हो? तारिया ताजू एहो ही है? नहीं जनाब, ये जिस मुठियार का भरा बनया होया उसी दे ते झगड़ा होया सी। तुसी आप ही सोच लो थानेदार जी, भैन तू चढ़ के ते भरा नहीं मारना सी ना इन्हां नूं, वो किसी बगाने नूं इन्हां दे सिर पारण दी की लोड़ सी? गल कोई समझ विच आउंदी है, पर यह समझ नहीं आउंदी कि तैनूं क्यों बचाना चाहुंदा। यह सारी गल तुहानूं मैं दसना जनाब, जिस प्यो पुत्र दा इन्हां ने नां लिखाया, मैं उस बुढ़े दे पुत्र और अपनी भैन दा रिश्ता करना चाहना, कोई छोटा मोटा इल्जाम ला के उन्होंने अंदर करा देना चाहते हैं। झूठ सच का नतारा मैं कर दिता जनाब, तो मेरे रब ने चाहिया तो मैं इन्हों की गल भी नहीं आने देनी। सच सच दसदा क्यों नहीं तारिया? यह गल तुहानू मैं दसना चौधरी साहब, बस ये समझ लो कि पिंड विच माड़ा कोई ना हो, रात हनेरी सी जनाब, तो सानू मारन वाले ने मटासे बधे हुए सन, तो जे आप अपने मुंह पर मनद तो फिर यो ही होगा। जे गिरफ्तार कर लो तू। चलो ठीक है, हूं ताजू की मां मेरी भैन का रिश्ता लैन लगे तो त्रासद नहीं ना होगा, इसे बहाने राह भी हट गए तो भैन भी व्याई जाएगी। ए लोहा किधरे मेरे वीर के हाथों लिए तो नहीं बनया वीर वे, इस धरती का जेड़ा पुत्र मेरे सिर से भरा बन के हाथ रखता है उन्हीं हथकड़ियां पै जानियां ने। हथकड़ियां तो चोरा बदमाशा तो जालमां ही होंदियां ने भैन मेरी, गैरतां वालियां वीरां वास्ते तो यह लोहा जेवर है, जिन्नी देर इस धरती से गैरतां वाले वीर जिउंदे ने इस लोहे की छणकार इस धरती से छणकती रहेगी। वे मैनू तो इंज लगता है वीरा जिन्हें इन्हों जंदरिया मेरे गैरतों वाले वीरां दे हत्थां तों सिवा उन्हों बेगैर तत्थां की पछाण ही नहीं रही, जिन्हां ने इज्जतां वालियां का जीना औखा कर दिता है। बचो भैन, असां तो इन्हां हथकड़ियों अपने हत्थों की पछाण इसलिए करा लईए कि साढ़े बाद जिन्हें तू साह लवेगी सुख दे साह लवेगी। मैनू भरावां दे बदले सुख दे साह नहीं चाहिए वीर वे। चलो भाई चलो। ठहर जाओ थानेदार जी, लै तो तुम मेरा वो वीर भी कह सो, तो जिन्हू जिस तरह लैके कह सो उस तरह टोरिया नहीं सजे, जागता टोरिया सी तो सुता आया वापस कर लिया सजे। कुड़िए तू जो कुछ कहना अदालत च कमी साडा रस्ता ना रोक। थानेदार जी पुत्र तो तुम भी पंजाब की इस गैरतां वाली धरती थे हो, मेरी भैन फिर कली रह चली जी, इस कली नुमाणी नु अपना दुख तो रो लैण दियो। इधर रोन का दुख तो मैनू नहीं है शेरू, पर मैं अपने कानून से फर्ज तो बड़ा सख्त मजबूर हूं। ला चलो बन
ਕਸਮਾਂ ਨੂੰ ਖਾਓ। ਹਾਲਾ ਸੱਜੇ ਜਾਓ, ਪਿੱਛੇ ਲਿਖੇ ਸੀ ਖੱਬੇ ਜਾਓ, ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਸੱਜੇ ਜਾਓ, ਕਿਧਰੇ ਅਗਲੇ ਮੋੜ ਤੇ ਇਹ ਨਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ ਟੱਠੇ ਖੂਹ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬੁਰੇ ਦੇ ਘਰ ਤੱਕ ਜਾਓ। ਹਾਲਾ ਮੁਰਦੇ ਲੋ ਟੁਰਦੇ ਗਏ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਕੰਮ ਤੇ ਵਾਕਈ ਵਲੈਤੀ ਤਜਰਬਾਕਾਰ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਆਹ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਦੋ ਘੰਟੀ ਬਜਾਓ। ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ। ਕੌਣ ਹੈ ਬਾਹਰ ਹੈਲਪਲੈਸ ਬੇਕਸ ਇਨਸਾਨ? ਜ਼ਰਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓ ਜੀ। ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਵਲੈਤੀ ਤਜਰਬਾਕਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਹੈ? ਨੋ ਡਾਊਟ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਆਹ ਸ਼ਕਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗ ਬੁਝਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਪੁਸ਼ਾਕ ਹੈ, ਵੀ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਵਲੈਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਚੰਗਾ ਸਲੋਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਦੁੱਧ ਚੁਰਾ ਕੇ ਪੀ ਜਾਂਦੇ। ਓਏ ਸ਼ਟ ਅਪ ਤੇ ਡੋਨਟ ਟਾਕ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਵਲੈਤੋਂ ਪੈਦਲ ਸੈਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਪਿੰਡ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ। ਪੈਦਲ ਆਏ ਹੋ? ਹਾਂ। ਤੇ ਬਸ ਫਿਰ ਛਿਲੇ ਜੀ ਟੁਰ ਪਏ ਹੋਵੋਗੇ। ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਉਮਰ ਸੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਦਲ ਟੁਰੇ ਸੋ? ਤੂੰ ਉਮਰ ਨੂੰ ਛੱਡ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਤਜਰਬੇ ਨਾਲ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਸਕਣਾ ਕਿ ਤੂੰ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰਨ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤਜਰਬੇ ਤੇ ਐਡਾ ਮਾਣ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਾਂ। ਓਏ ਓਏ ਜੱਲਾ, ਓਏ ਅਨਪੜ ਅਨਐਜੂਕੇਟਡ, ਓਏ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਾਂਗਾ? ਓਏ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ, ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਂਗਾ ਤੇ ਸ਼ਰਤ ਵੀ ਲਾਵਾਂਗਾ ਜੀ। ਕੀ? ਓਏ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਾਂ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਦੇਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 10 ਰੁਪਏ ਦਿਆਂਗਾ, ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ 20 ਰੁਪਏ ਦਿਓਗੇ। ਓਏ ਓ ਕਿਉਂ? ਇਸ ਗੱਲੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਜਰਬਾਕਾਰ ਤੇ ਮੈਂ ਅਨਪੜ੍ਹ। ਚਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਮੰਨੂ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਮੰਨੂ। ਸਵਾਲ ਕਰਾਂ? ਬਿਲਕੁਲ ਕਰ। ਲੈ ਸੁਣੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਐਸਾ ਹੈ ਬੈਠੇ ਤੇ 6 ਪੈਰ, ਉੱਡੇ ਤੇ 12 ਪੈਰ। ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਬੁੱਝੋ ਜ਼ਰਾ, ਅਲੋਏ ਦਾ ਹੈਟ ਪਾਇਆ ਜੇ, ਸੋਚੋ ਜ਼ਰਾ, ਇੱਟ ਮਾਰੋ ਸਿਰ ਚ। ਹਾਂਜੀ ਤਜਰਬਾਕਾਰ ਜੀ, ਕਿ ਜੂਆ ਲੜਨ ਦੀ ਹੈ ਯਾਰ? ਮੈਂ ਹਾਰ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੇ 20 ਰੁਪਏ ਦੇ ਦੇ। ਅੱਛਾ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਇਸ ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸ। ਹਾਂਜੀ ਛੇਤੀ ਨਾਲ। ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਇਹਦਾ ਨਾਂ। ਲਓ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਨਾ, ਆਖਰੇ ਦੀਆਂ 6 ਲੱਤਾਂ ਪੈਰ ਤੇ ਹੈ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਕੁਝ ਹੋਵੇਗਾ ਜ਼ਰੂਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ, ਉਹ ਦੱਸਣਾ ਜੀ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਾਨਵਰ ਉੱਡਦਾ ਆਹੋ, ਇਹਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਪੈਰ 12 ਤੇ 6। ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਾਨਵਰ ਉੱਡਦਾ 12 ਲੱਤਾਂ ਤੇ 6 ਪੈਰ ਤੇ ਬਾਅਦ ਜਾਨਵਰ ਆਖਰ ਜਾਨਵਰ ਤੇ ਨਾ, ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਝ। ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਰਤ ਹਾਰ ਗਿਆ। ਤੇ ਕੱਢ 10 ਰੁਪਏ ਲੈ ਲਓ ਭਾਅ ਜੀ। ਲੈ ਮੈਂ ਸ਼ਰਤ ਲਾਦਾ ਸੀ, ਲੈ ਕੇ ਜੀ, ਬੜਾ ਤਜਰਬਾ ਕਰ। ਹਾਂ ਲੈ ਭਾਅ ਜੀ, ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੋਰ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵਾਸਤੀ? 10 ਰੁਪਏ ਪਹਿਲੇ ਮਸ਼ਵਰਾ ਫੀਸ ਕੱਟ। ਹਾਂ ਲਓ ਜੀ, ਲਓ ਇਹ ਲੈ ਲਿਆ। ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਜੀ ਤਾਜੀ। ਅਲਫ ਬੇ ਪੇ ਤੇ ਚੌਥਾ ਘਰ। ਓਹੋ ਓਹੋ ਕੀ ਹੈ? ਓ ਯਾਰ ਇਹ ਬੜਾ ਮਨੂਸ ਘਰ ਹੈ ਉਹ ਚੌਥਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਤੇਰੀ? ਉਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਾ ਤੇਰੀ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਤੇਰੀ। ਓਫੋ ਕੀ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਣ ਡਈਆਂ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਤੇ ਸਹੀ। ਸਟੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਤੂੰ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਦੱਸ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ ਛੋਟਾ। ਛੋਟਾ? ਸਮਾਲ ਲਿਟਲ ਵਨ ਪਪੀ। ਓਏ ਕੀ ਗਿਟਮਿਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮਰ ਜਾ, ਕਿਆ ਅਨਾਨਾਸ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਹੈ ਤੇਰਾ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ, ਮੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕਿਵੇਂ ਆਏਗੀ? ਓਏ ਇਹ ਗੱਲ ਸੋਚਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇਰੀ ਬੁੱਢੀ ਦਾ ਬਿਆਨ ਲੈਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਉਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸਿਜੜਾ ਨਾ, ਉਹ ਜੱਗੇ ਡਾਕੂ ਨਾਲ ਜਾ ਮਿਲਿਆ ਲੱਗਦਾ, ਤਦੇ ਸਾਰੇ ਘਰ ਦਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰੋਪੇ। ਡਾਕੂ ਨਾਲ ਜਾ ਮਿਲਿਆ? ਕਿਉਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਇਸਤਰੀ ਚੁਰਾ ਕੇ ਲੈ ਗਈ? ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਗੱਲ ਤੇ ਬੜੀ ਅੱਛੀ। ਉਹ ਛੋਟੇ, ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਕਿਆ ਕਰਨਾ? ਤੇ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂ? ਓਏ ਨਾਮਕੁਲਾ, ਤੂੰ ਐਡੇ ਕੀਮਤੀ ਮਛਰੇ ਚ ਕਿਉਂ ਆ ਕੇ ਲੱਤ ਲਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ? ਬਸ ਕਰੋ, ਗੱਲ ਤੇ ਕਰਨ ਦਿਓ। ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਖਬਰ ਲੈ ਆਇਆ, ਪੁਲਿਸ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਗਈ। ਪੁਲਿਸ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਗਈ? ਤਜਰਬਾ ਕਰ ਜੀ, 6 ਦਿਨ 20 ਰੁਪਏ ਕੱਢੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 50 ਦਾ ਨੋਟ ਦੇਣਾ। ਜਲਦੀ ਕਰੋ, ਜਲਦੀ ਕਰੋ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ, ਡਬਲ ਫੀਸ ਲੈ ਲਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ, 50 ਦਾ ਨੋਟ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ। ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਅੱਬਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੋਲ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਪਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮਾਂ ਨਾਲ ਲੜ ਕੇ ਬਿਨੇ ਛੱਕ ਜਾ ਪੁੱਤਰਾ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ। ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਦੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖਲੋ ਸਕਿਆ। ਉਹ ਪਰ ਪੁੱਤਰਾ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ,
तेरी मां को भी सलाह लेनी पैंदी है। अब्बा जी मेरी मां ने तो तुम इन चंगी सलाह दित्तियां ने, मेरी भैन की जिंदगी तबाह करके उन्हें कहर पाया हो, पुत्र की जिंदगी का सवाल पैदा होया तो उन्हें मौत के मुंह वाल पे धक्का देती है। हाय मैं मर गई, सुनता पे ताज मोहम्मद दे अब्बा। ओए सुनते रहे ताजू दी बेबे, पर दुआ कर मेरी समझ च ना आवे। अब्बा जी तुसी सारी जिंदगी नहीं समझ सकते, तो मैं तुहानू दोनों समझ गया जी। मैं शेरू की भैन नाल व्याह करांगा तो व्याह करन जा रहा जी। ठहर जा ताज दीना, जिहदी भैन तू व्याहन जा रहा वो तेरी ते दारे की लड़ाई अपने सिर पा के हवालात पहुंच गई। शेरू पर तू तो दुश्मन भी बुरा नहीं सै, फिर सज्जन इन्ना चंगा क्यों बन गया यार? ताज मोहम्मद दी सखीए बेबे मैं की करा? तेन चुप कर जाना चाहिए, हमें पता लग जाता है कि होया। कोई तो नहीं गा शेरू, फिर ताजू किन्ना खुद कर से। मैं तो सिर्फ ये सोचा ताजू कि मेरे बाहर रहने मेरी भैन का विह नहीं हो सकता, मैं इसलिए तेरी सजा आप कबूल कर ली। तू कि अजीम इंसान है शेरू। मैं गरीब आदमी समझी ताजू, गल मैं सजा कबूल की थी। मेरी उस गल की लाज रख ली यार। शेरू तेरे इस नेक मकसद की खातर मैनू अपनी जान की बाजी भी लानी पी, तो पैदा करने वाले की कसमें तेरी इस कुर्बानी नालों सौदा फिर भी सस्ता समझेगा। चाचा सूबेदार भी आया सी, मैं उधर नाल भी गल की थी सी। मेरा ख्याल है तुहाडे घर भी जाएगा। ना ना करी यार, जे तुसा ना कर दी तो मेरे सार मुक जाएंगे, तो जे तुसा हाँ कर दी तो शायद मैं दो चार साल होर जिंदा रह जा। हाँ ही होगी शेरू, हाँ ही होगी। ताजू, ताजू, मैं शेरू नू मिल के आया। रजो पैन दे बारे की आख्या मेरे वीर ने? शेरू ने आख्या रजो कि हंजुआ दे हासे बना लै, ते जे तू भरा दे दुख ले रोणा ते उन्हें यह भी कह कि मैं तेरे सुख लिए ले होया, ते जिस दिन तेरे सुख मुड़ के आने शुरू होंगे समझ ले तेरे वीर की रिहाई के दिन नेड़े आ गए ने। मैं भी फिर ओदी रिहाई तो बाद ही हासिया दी अकड़ियां बुलावांगी ताजू, जे मेरे वीर ने आके डोली मोढ़ा नहीं देना ते अग लानी है शगना दी डोली नू। शेरू तेरिया खुशियां लई जेल दिया कंधा दे उस पासे गया रचो, तू समझती क्यों नहीं? ते मैं उदे गमां लई एक वारी फेर कली रखी हां, तू समझदा क्यों नहीं? सुन रचो, जे तैनू मेरी गल ते यकीन नहीं ते आप जाके अपने वीर नू मिल ले। मैं जरूर मिलांगी शेरू वीर नू, जरूर मिलांगी। कुछ पता लग गई इस चक्कर दा? पता लग गया पाए सारा चक्कर तेरे जवाई छोटे ने चलाया, उन्हें शेरू ने सलाह दी है कि तू आप अंदर हो जा, तू बाहर नहीं होएगा, तेरी भैन का विआह भी होएगा ते चौधरी सूबेदार तेरी जमानत भी करा लेगा। अच्छा ऐ मेरी जिद बनन ले अंदर क्या है? जिद नहीं जहर, जड़ी करेगी लहर ते बहर। मैं समझ गई है, वो चाहता होना है एक तीर नाल दो निशाने हो जाए, मेरे दुश्मन की भैन भी ब्याही जाए, मैं मर जा मेरी धी नू लेके इतों तीर भी हो जाए। करा दी क्या मिसरे जी गहराई तक पहुंची, वो हक अदा कर दी है शायद। अच्छा आ लैन दे छोटे नू, उदा भी हशर कर देंगे ते हक अदा कर देंगे अपने गुस्से का। वसमा लान वाली है रने लड़ाकी है नी, क्यों गरीब नू चाला तू पानी है, ओ तेरा काख ना रवे पर तेरा जवाई जीवे, ते तेरा दुर फिड़े मुंह और की कमा। सुने ही आपा तेन बारों ही फिटका पांदा आ रही तेरा घर जवाई। वे तू चुप कर, जरा ताजी को बह लैन दे। सू मालूम होंदा बेबे चीक चाला घर नहीं हैगी। शीशी कौन कर? वाह वाह करूंडिये दे पुत्र इधर बैठी, मैं बाहर पटारी च लभ कर रहे। आ हमें सब तेरे दिया पुत्रा बह गए थे कुंडल मार के। मैं के ताजिए कोई डेढ़ कु शेर मक्खन पा के चूरी कुट दे। हला अज घर वाली डैन कर रही तो सानू भी किसी का डर नहीं। हौली क्यों अंदर बजी?
चुप करनी चिटिया चूहिए चुप करनी बोलनी है। मेरी गल सुन बेबे तू भी चुप कर, मैंने भी तेरे राजे का पता लग गया। अज ही छोटे चौधरी तो बड़े चौधरी से बगैर आया, तेरा बाहर चल गया। तो हूं ताजू जिनी देर तक शेरू की मुलाकात आके नहीं आएगा, मैं इस घर च नहीं आवागा। बदल दिए पुत्र ना बहुता बस क्यों वेड़े जी चिकड़ करने, जे बेबे तिलक पे तो सारी सारी रात सानू घुटना पैना। लो मैं चलिया जे सलाम अलैकुम। जान दस लोटे नू की गल है रज्जू रानी, तू हूं तक सिर छुट्टी आया है। मेरा अब्बा तेरे वीर नू मिलके ओदे कोलों तेरे ब्याह की इजाजत ले आया। वो वीर इजाजत किवें ना दिंदा, कैद भी उन्हें मेरी रियाली कबूल की थी हुई है। मैं कहनी हूं आपने मिठे नाई शादी का सारा समान लैन वास्ते शहर भी भेज दिता है। सलमा मैं तेरे अबे के सामने इनकार तो नहीं कर सकती, पर तू मेरी सहेली है, मेरी एक गल जरूर मान लै। ब्याह तो पहला मैं अपने वीर नाल मुलाकात करना चाहनी हाँ, तो उस मुलाकात का तेरे तो सिवा किसी और पता भी नहीं होना चाहिए। यह कि मुश्किल गल है, सवेरे आप मैं तेरे नाल चलांगी। हूं तो अब्बा भी ताजू के माँ प्यो नाल गल करन वास्ते गया होया, वह भी आ जाएगा तो सानू यह भी पता लग जाएगा कि उन्होंने जवाब की दिता है। तो यह गल असीं शेरू नूं भी दस देंगे। अच्छा अल्लाह खैर का दिन चढ़ाए। हाली तो पहले वीर दियां मुलाकातां मुकियां, दूर की गल नहीं हुई शेरू, तो इस भैन दियां दूजे वीर नाल जेल च मुलाकातां शुरू हो गई ने। तू भैन ही इन्नी महंगी रज्जो कि हर गैरतमंद वीर का जी करता है तेरे जी भैन की गैरत तू कुर्बान हो जाए। दे भैन ही क्यों ना मर जाए ते वीरां नू रब तत्ती वाह ही ना लाए। पंजाब ने पुत्रां की गैरत फिर भी नहीं मरनी भैन मेरी है, फिर किसी होर रज्जो की इज्जत पिछे किसी होर शेर नू जेल दी कंधां दे इस पासे आना पेगा। सलमा जी ओए इहनू एक भरा का दुख तो पहला ही है, ते हुण इहदा दूजा वीर भी जेल में आ गया। तू अज तू इहदे भरा की थां ते रही सलमा। जे हुण तक मैनूं सेली समझदी रही शेरू, ते अज तों बाद मैनूं शेरू बन के विखा देंगी। तू वहम ना करी सजना, जिउंदी रहो। मुलाकात दी आ वक्त खतम। ठीक है अब्बा जी, मैं ताडे मुंहों सुनना ही आ चाहुंदा सां कि ताड़ी मर्जी तो है पर मां की नहीं। हूं मैं रज्जो नू आ ब्याह के लियावांगा ते वेखांगा उन्हें इस घरों कौन करता है। दे मुंडिया जिदा कोई घर ना काट ना अगे ना पिछे, जिन्हें आने इस तरह जिस तरह जनाजा लियाईदा है, मैं ते हूं ताने आवांगी जे उहदा कोई जेल नहीं दे। इन्हां कदमां ते खलो जा माई, कह गल दस तैनू मेरी धी रज्जो की डोरी नाल किन्ना जेल चाहिए। हाँ है वीरा पर तेरी की लगती है। मैं उहदा बाप हाँ, रजो का भरा कुछ दिन लियो हो गया, रजो की डोली मैं डोला। सूबेदार तू ऐस पुठी मत वाली जनानी की जिद पूरी कर दिती है, तू घर जाके ना ते कुड़ी दे विआह दा हार कर ते असी एतवार नूं जंज लैके आ जाएंगे। तू भी कुछ गल कर मुड़िया, चाचा सूबेदारा अब्बा ही जंज ना विआह सके ते मैं अपनी जंज लैके इतवार नूं जरूर पहुंचाऊंगा। शाबाश मिठे सलाम करो। सलाम अलैकुम। थोड़ी मुझी हो जाएगी, जंज पहला तेरा जनाजा पढ़ लाएगी तो फिर डोली लैन चली जाएगी। मैं हूं चलिया तो तू अकली इतने बैठी सर्दी ना। राजा परसों इतवार तो साढ़े घर बरात आ रही है, शादी का इंतजाम कुछ एडा बेहतर होना चाहिए कि वेखन वाले उन्हें पता लगे कि रज्जो यतीम नहीं सी बल्कि वह बाप जिंदा जिन लोग रिटायर सूबेदार कर। माशाला किन्ने भागा वाली साड़ी ती राणी।
भी है। राजा ओ भाई ओए ये कोई वार का नहीं ओए की पता हुन वार का नहीं जैसा तुम महसूस करना पाया साड़ी चौजा का लग गया खा लेंगे सुख ओ तो भाई हो ते फिर सारे तेरे नाल मेरा भी अफसोस करेंगे कितने बंदा है तू इतनी मुझे बात बहुत होने लगी है आखिर तक करना चाहिए ना भाई तू इस घर नु बनाया ब्याह वाला घर ते मैं होर घड़ी तक मातम करा देना इथे ओ चंडिया ना हाथ लाई असी समझांगे तेरी मौत दी खुशी की थी एदा मतलब है तू मेरे हाथ से नहीं लगना मेरे मां-पिया नु लिख के नहीं दित्ता होया ओ लिख लिखा करने वाले मर खप गए ने मन तो हो जी होना ये हला फिर आज ओना दी कुड़ी मरेगी ते तेरे सिर चढ़ेगी ए वेख मैं भी तली ते तोला भीम रखी आई है ओ खा मार भी है भीम जी तक जियार से कराउंदी फिरनी बाजी जी सच्ची मुची मर गई तो बस पै जाएगा ओ तू कहीं फिक्रा ही पै गया पुत्रा मैं इस वक्त का बंदोबस्त कर लिया लाला मेरी सारिया सहेलियां तेन उड़ीक रही ने कहदिया ने असी लाड़ा वेखना तू ना दस जा जा चल ना लाला अजे भी वेला है ताजू दे अब्बा मेरी गल मान जा नहीं तो मैं लगिया करूं खुदा कशी पता नहीं ये छोटा किथे मर गया हो ओ आ गया शाकार जिदा मुद्दता तो सी इंतजार ओ बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला थाएदार जी ओ जनाब इसने तकलीफ दीती है की दसा तुहानू मेरी जनानी पागल हो गई है अबे साडे दुलतियां मार दी वेखो ना खुशियां दे वेले ओ रफड़ पात ओ अफीम खा के तो खुदकुशी करन लगी है जरा मेरे नाल अंदर चलो चलो जी साडे दे समय नहीं आंदी एवें हुण मरन तो रोकन डे है हुण तक असीं दफना के भी आ जाना सी क्यों भाई तू खुदकुशी करन लगी है हाय हाय थानेदार जी मैं कोई पागल आ मैं बड़ा खुदकुशी क्यों करा मैं कोई मजबूत नहीं ओ साहब ओ थानेदार जी तोड़ा अफीम तली से ताके सानू हाई सासू अफीम कितने भाई लेखा मैं कोई निशान आ मेरे को भला अफीम किसे चलो चलो मैं दसना देखो गिलास का पानी सारा वो बोलता सी कि अफीम इतने लुकाई फिर ए फीम मैं नहीं तो खान लगी थानेदार जी एहो यंत्रा खांदा जे नु ले जाओ फड़ के झूठ बकवास बिल्कुल बकवास थानेदार जी इने मेरे पुत्र दा विवाह ढकण लई खुदकुशी जरूर करनी आ देखो ना ए भैड़ी नीयत वाली जनानी ने ए शगन वाले जिन काज बच्चा छिते लिया है इन खुदा दे वास्ते ले जाओ हां हाय ताज मोहम्मद दे अब्बा पुत्र दे शगना वाले दिन मुंडे दी मां नु थाने भेज रहे हैं कोई अकल नु हाथ मार ये तो ने मेरे यकीन नहीं ना आउंदा ते बाहर जांजियां को पूछ लो वे जांजी भी तेरे पुत्र भी तेरा ते तू आ भी आ खुद मेरे खिलाफ ते खातम करा दे मैं समझ गया चोई साहब इस तरह के जिद्दी लोग भी है ना साडे माशरे हुण तुसी मैनूं जाग दिओ बड़ी मेहरबानी जी सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम लो भाई असी अज फिर नंबर नौ हो गए हां क्यों अटेंड असी सोच रहे बड़े वेले सिर होए हो काजू ने आज सूबेदार दे घर गज्जो नु बयान जाने ओए ते च फिकर वाली केड़ी गल है असी मंजी तो उठ बैठे हां तो उनां नु मंजियां ते पा लेंगे बिल्कुल ठीक है लख लालच दे तू ते कहंदा था रज्जू नु साडे गलों ला देवेगा पर ओ ते हुण पक्की पक्की साडे घर आ चली है ते अगले ने सानू घरों बाहर कर दित्ता बहुत छुटे मुंबई तेरा ओ तेरे मेरे मुंह च की फर्क है चाची तू लेते मैं रज्जू चुक लेना तू मैनूं कल्ली नूं पिया कहना है ते असीं दोवें भैण भरा लिख के दे के उत्ते पूरे पूरे पंजे ला दिंदे आ पर तू उस कुड़ी नूं कितें दफा कर दे तू लिख के ते दे फिर वेख मैं करना की आ ओ मौलिया चाची जिसले लिख दे ना ते फिर इहनूं अपने पुराने अड्डे ते लै जाईं असीं रज्जू नूं लै के उत्थे आ जांगे ठीक है सूबेदारा पर तेनू पता नहीं कोई दारे दे जख्म भर गए हुए ने तो उन्हें सानू छेड़न की पहल जरूर करनी है ओदी इन्नी जरूरत कित्थे चौधरी ha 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 ha
आज मैं अपनी जिद ले आई, जे तू ना आई मैं तेन भी चुक के ला जाऊंगा। वे बदमाशा, एहो जिया पिया पिया के मारन। सलमा, जे थोड़ा जिना ही बादल है ते फड़ा पिस्तौल मेरे हाथ में, जे फिर भी तू रज्जो चुक। जे याद नहीं हो रहा ते जिस दिन मैं जान चकली रह गई सा तू उस दिन ही मैं खरीद के नहीं सा मार सकिया। दुपट्टा तो उस दिन ही मेरे सिर तो लाया सी, पर मेरे रहमत वाले रब ने मेरा सिर नंगा नहीं सी होन दिता। पर अज मैं उन हाथों नु जिन्ना ने तेरा सिर कजिया सी जेल दिया कंधा दे उस पता लाण लगौणी। ठहर गया, जे पता नहीं होते उन गायत वाले हाथों ने दूजा रूप। सलमा देखो जेल दे जोड़ा, मैं साबित कर देंगी तेन कि मैं शेर की शेरनी हार के नहीं। मैं कमीने जे दुश्मन बन के आए ते रब दी सौ पंजाब दे दुश्मन भी दलेर होंदे ने, और सा तो भी हाथ नहीं चुकदे। और मुंह की बात करदे हो चुकला लूं। निकाह पहला हो जावे तो रोटी बाद ही खाएंगे। ओ जी जिस तरह तुम्हारी खुशी मैं तो की इतराज हो सकता है। सुबेदार जी तुसी एक पासे होके मेरी गल सुन लो। मैं बिस्मिल्ला धारा रज्जू चुके लै गया। सुबेदार रज्जू चुके लै गए वो इतने किसी और गल ना करी मिठिया तो थाने चला जा और उस नाल लैके तुम उसका पीछा कर। मैं इन्हें गल करना और छेती जा। ਅਸੀਂ ਨਿਕਾਹ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸੂਬੇਦਾਰਾ। ਖੈਰ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਪਸੀਨਾ ਕਿਉਂ ਆ ਗਿਆ? ਨਿਕਾਹ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਡੋਲੀ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓਗੇ। ਫਰਕ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਕਿ ਥੁਲਮ ਦੀ ਵਲੀਅਤ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਤੇਰਾ ਨਾਂ? ਸੂਬੇਦਾਰਾ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸ਼ੱਕ ਸੀ ਤੂੰ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਗਾ ਸਾਨੂੰ। ਉਹ ਚ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਉੱਤੇ ਮੁੱਦਤ ਹੋਈਏ तेरी धी का रिश्ता मेरे घर वाले कबूल ही नहीं किया। मुंडिया मैं उदों भी यह रिश्ता मंजूर नहीं सी ते मैं हूं भी अपनी धी की मंगनी शेरू बहादुर ने की थी। मैं ते डोली इसलिए टोरनी चाहना वा कि जिदी डोली मैं टोरनी सी उन्हें तारा चुक के लै गया। तारा हूं तू आप ही दस जाना मैं ते अपना कॉल पूरा करने लई इस जन खाली नहीं टोरना चाहता। फिर तू चुप करके बह रहे सूबेदारा। उस कमीने ने मेरी इज्जत हाथ पाया तो हूं मैं उन्हें क्यों गल छड़ांगा।
सट्टा। तारिया। ओए तू मापिया दा कल्ला कल्ला पुत्र है, ताजू अजे भी वेला ही, जान बचा के पिछा मुड़ जा। ओए अगे वध के इसका बचाण वाले पिछा नहीं मुड़ते होंदे तारिया, पहला राह दा रोला हटांदे ने। ओए मैं तेनू इसे राह दी मिट्टी नाल मिट्टी कर देंगा, तेरे जम्मन ते पालन वाले तेरी लाश नहीं जान सकनगे। ओए मौत नाल मत्था लाणा ते आशकां दी पुरानी आदत है, ते जदू सजना दी इज्जत बचाण लई गैरतमंद मैदान चांदा है, ते तेरे जे बगैर दुश्मन दा निशान नहीं रहन देता। ओए मैं खरीद के मार सकता हूं। तेन हासिल करने लई तेरे भरा ने भाई ला दिता सी। वे मेरा दूजा वीर हाली जिंदा है, ओनू मौत की सजा भी नहीं हुई। ओ बाहर आ गया ते ओनू पैर ना दिसी कमीनिया, ओने तैनू तकी तेरा एक बंदे नु या सती ते नहीं दिसन देना। नी जे पता नहीं लगा ते तैनू मैं छुपाया दारे कोलो। तू ताजू दी मां होके नू नु गैरा कोलो छुपाई। आहो नी इस लई कि मैं तैनू अपनी नू नहीं बनाना चाहती। तू किस तरह दी औरत है, नी मां ते डैन हो गए ते अपने बच्चों नहीं खांदी, ते तू अपनी औलाद दे सुख दी बैरी हो गई है। मैं कहनी हां अजे भी मान जा, शेरू मेरे भरा दे कातिल दा पुत्र है, तेरा कुछ नहीं लगता। नहीं ते मैं तैनू शेरू दी भैन समझ के अपने भरा दे सारे बदले तेरे को लांगी। फेर गैरतां वाले वीर ते कदी कदाई लभदे हुंदे नहीं बुढ़िए, तेरे पुत्र वर्गा नसीबा चोया ते लभ भी जाएगा, पर तू हुण इस तनू दी थां ना समझी। कुड़िए अजे भी वेला ही मान जा, मैं तैनू अपनी नूं मान लवांगी। ए वेला सौ बारी भी आवे ते मैं नहीं मनना, मैं शेरू दे पिओ दी धी बन के मरना चाहनी हां, तेरी नूं बन के जिंदा रहना नहीं चाहती। मैं तैनू जिंदा रहन भी नहीं देंगी। आ जी रख साडी शेरनी चाची आई भाई। ओए पागल बिल्ला भी नाल है जी। चपेर मारिए रख के उस नूं फट कुड़ी दे मुंह ते। मार सकनी है चाची मार सकनी है, मैनूं ते डर सी कदों दी संगीत नौ धर के ना मार दे। बाबा तेरा गुस्सा जो डाडा होया, मैं कहा चाची इस बाब ना लाई हुई है, मौली नूं बुला के मेरा उहदा निकाह पढ़ा दे। ओ मेरी ये भोलीए आपां पहले उहनां दी ते खबर लईए जिन्होंने मार के सानू घरों बाहर कढ़िया सी, उहनां ने अपने वेड़े दीआं खैब सूरत झंडियां त्रोरियां मरोड़ियां ने कि नहीं। वे किधरे मुंह वखाण जोगे नहीं रहे होने वड्डे गैरतां वाले। लै हां मैनू घरों कढ़िया स्याणे दारिया।
जी चाची जबरजंग जी, मैं हूं जरा चोरी चोरी उन्हें प्यू पुत्रों ने पता करा वा, फिर उथों आके रज्जू नाल तेरा निकाह करांगी। ओए मैं खरीद के मार चुका, की गल पे करनी है चाची, तेरे कहन ते असा डाका मारिया सी, ते हुण तू उथों जाके सानू फाइल होना है, चुप करके बैठे रहो नहीं ते लत्ता मां पन के अंदर छोड़ दूंगा। वे तारू मैनू कह रहा है, ये मेरी गल तू जुबानी ना समझी, इन्ना को जुल्म करांगा तेरे ते कि तेरे अपने कान तेरी अपनी सीख नहीं सुन सकनगे। मार खान दे बाद सड़क को बैठा नहीं जाना, फिर तो लम्मा ही पैना पड़ेगा, अगे बड़ा सफर कट गया। मेरी बुढ़ी है, मेरी जनानी है, और बासी बाकर खानी है। तू कि प्यो के खानी है की गल है? ओ बेड़ा कर को जे कयामत, कयामत कयामत दे नाल हशर ते नशर, कोई नहीं रहना बंदे ते बशर, इस घर दी हो जानी है बर्बादी, तेरी मेरी हालत कि नहीं हुई खाना बादी, तेरी मर जाए दादी। वे तेरी मर जाए नानी, इन्हां नूं मारी जाना चाहिए, सारी रात खंग दी रहिंदी ने, सौण नहीं दिंदी। तू कि काची वांगू कुत्ता कुत्ता करना शुरू कर दिता है, मैं कहनी मैनूं कोई गल ते समझा। की दसां तेरी मां, तेरी मां नूं मैं की कहां, ओ दारे बदमाश दे खुफिया अड्डे ते पहुंच गई। हाय मैं मर गई, दारे दे अड्डे ते पहुंच गई। ते अगे सुन, ਉਹ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਰ ਬੱਬਰ ਯਾਰ ਦੀ ਭੈਣ ਰੱਜਣ ਚੁਕਾ ਕੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਲੈ ਗਈ। ਹਾਏ ਮੈਂ ਮਰ ਗਈ, ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ? ਇਸ ਘਰ ਤੇ ਹਮਲਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾਣਾ ਸੰਭਲਾ, ਉਹਨੇ ਕਰਨਾ ਅਟੈਕ ਤੇ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸਤਿਆਨਾਸ਼ ਮੈਸ ਕੈਸ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਸ ਖਾਣਾ ਜੰਗੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਘਰ ਤੋਂ ਨਸ ਚਲੀਏ। ਵੀ ਨਸ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ, ਪਰ ਹੁਣ ਤੇ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਰੋਟੀ ਰੋਟੀ ਰੋਟੀ, ਕਿੱਡਾ ਸ਼ੌਕ ਤੈਨੂੰ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਉਣ ਦਾ, ਫਿਕਰ ਕਰ ਉਸ ਬੋਟੀ ਬੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇਰੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੂੰ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਉਣ ਦਾ ਇਹਦਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਤੇ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੰਦੂਰ ਲਵਾ ਦਿਆਂਗਾ, ਪੰਜ ਟੈਡੀ ਪੈਸੇ ਫੀ ਰੋਟੀ ਕਮਾਈ ਜੇ ਮਜ਼ੇ ਲੈ ਜੇ। ਵੇ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਭਰਾ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਆ ਪਏ, ਜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਟੁਰ ਗਈ ਤੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਇਹੋ ਕਹਿਣਗੇ ਅਵਾਰਾ ਕੁੜੀ ਸੀ ਨੱਸ ਗਈ, ਇਹਦੇ ਚ ਘਬਰਾਉਣ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ? ਵੀ ਬੇੜਾ ਤਰ ਜਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ, ਮਾਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨਾਲ ਰਲ ਗਈ ਏ, ਜੇ ਘਰ ਚ ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਹੀ ਪਈ ਏ ਤੇ ਧੀ ਭਰਾ ਤੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਟੁਰ ਗਈ ਏ, ਅੜਿਆ ਤੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਕਿੱਡੀ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੇਰੀ ਲਟੂਣੀ ਤੇ ਬੜੀ ਸਮਝਦਾਰ ਹੋ ਗਈ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜਾਣ ਮੇਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ, ਤੂੰ ਤਾਜੂ ਜੀ ਜਾ ਕੇ ਖੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸੇਕ ਕਰ, ਜੇ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਤੂੰ ਤਿਆਰ ਰਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਚਾਚੇ ਸੂਬੇਦਾਰ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਵੜਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਰ ਜਾਣੀ ਮੋਮਬੱਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ। ਰਾਜਾ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਰੂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਪੇਸ਼ੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਦਾਰਾ ਆਪਣੇ ਗਵਾਹ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਗਵਾਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ? ਉਹ ਤੇ ਆਮ ਮਫਰੂਰ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹੱਥ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਡਾਰੇ ਕਮੀਨੇ ਨੂੰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਫੜੇ ਜਾਣ ਦਾ ਡਰ ਹੈ। ਇਸ ਡਰ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਡਰ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੇਰੂ ਨੂੰ ਜੇਲੋਂ ਆਉਂਦੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੱਜੋ ਦਾ ਵਿਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਦਾਰਾ ਉਹਨੂੰ ਅਗਵਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਦੁੱਖ ਦਾ ਬਦਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਏਗਾ ਕਿ ਮੁੜ ਕੇ ਜੇਲੋਂ ਕਦੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੇਗਾ। ਅੱਬਾ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਸ਼ੇਰੂ ਰਿਹਾ ਹੋ ਕੇ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਰੱਜੋ ਨੂੰ ਦਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਛੁੜਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਿਆਂਦੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ੇਰੂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣ ਦਿਆਂਗੀ। ਜਿਉਂਦੀ ਰਹੀ ਰਾਣੀ, ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਕੁਝ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਸ ਜਵਾਨ ਨੇ ਆਖਣਾ ਸੀ, ਬੁੱਢਾ ਸਿਪਾਹੀ ਉਹਦੀ ਜਵਾਨ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਰਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਬੁਰਾ ਨਾ ਮਨਾਉਣਾ ਸਰਕਾਰ, ਜੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਸੁਖੀ ਵੇਖਣ ਲਈ ਉਹਦੇ ਘਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਪਰਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਉਗੇ ਇਸ ਦੁੱਖ ਤੇ? ਉਹਦੇ ਜੇਲ੍ਹ ਜਾਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸੀ ਰਾਜਾ ਕਿ ਉਹਦੀ ਭੈਣ ਵੀ ਆਈ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਖੀ ਕਰਨ ਲਈ ਉਹਦੇ ਘਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਸਲਮਾਨ ਬੇਟੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਲਮਾ ਖੈਰ ਹੈ? ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੱਥ ਧੋ ਕੇ ਪਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਫੁੱਲ ਇਸ ਲਈ ਤੋੜ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਸੱਜਣਾ ਨੇ ਵਿਆਹ ਹੋ ਕੇ ਆਉਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਰਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਫੁੱਲ ਖਿਲਾਰ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਕੀ ਸਮਝੀ? ਅੜੀਏ ਸਮਝ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਖੈਰ ਨਾਲ ਰਿਹਾ ਹੋ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੈਦ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੀ ਚੱਲਣੀ ਹੈ, ਖਬਰੇ ਤੇਰਾ ਵੀ ਭਨਵਾਈਆ ਮੈਨੂੰ ਉਡੀਕ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੀ ਸਮਝੀ? ਸਮਝ ਗਈ। ਤੇਰੀ
जा बे, आ भी जा, आ जाना। बैठ, मैंने एक जरूरी काम है तो मैं करके हुने आया। किसी चीज की जरूरत हो तो अंदर मंगा ले। अच्छा जी। चुप चुप करके की सोच रहे हैं सजना? सलमा, मैं तेरे नाल इक सलाह भी करनी है। गल है कि जो तू रज्जू नूं दस्सिया होना कि मैं आ गया तो सुन के रो पई होनी है। कहिंदी होनी है शेरू भी किन्ना बदनसीब भरा वे कि भैन दे घर आके भी नहीं पुछ सकिया कि रज्जू तेरा हाल की है। पर तू अज गल्लां की शुरू कर दित्तियां ने शेरू, आप ही तो उन्हें सुखी करन लई दुखां दे उस कंध ओले डुल गया से। हुण तेरे कोलों की लुकाना सलमा? जिस भैन लिए मैंने दुख सहे ने, उस भैन सुखी वेखने लिए मेरे अंदर परा चाक पी। इन्हें मैं सौन नहीं देना, मैं उन्हें जरूर वेखना चाहवांगा। तैनू मेरे प्यार दे सोहणे शेरू, रज्जू दे घर ना जावी। रज्जू दे घर ना जावी? पर क्यों सलमा? जब मैं तैनू अपनी सौं पा दिती है शेरू, ते फिर पूछना क्यों है? ते फिर मैं तैनू अपनी सौं पाना सलमा? तेन मेरे प्यार दी सौं दस मेरी भैन का की हाल है? जब तू अपनी सौं पा दी है शेरू, ते फिर इस पूरे पिंड विच एक बंदे नूं भी रज्जू दे हाल दा नहीं पता। सलमा, उस पैड़ी लेखा सड़ी नूं दारा व्याह वाले दिन ही चुक के लै गया सी। उन्हें बचांदा बचांदा ताजू भी जख्मी हो गया सी। शेरू बची, Oh, my God.
नहीं। वो साढ़े पीछे पीछे आ रहा चौधरी, वो मैं खरीद के मार सकता। तैयार हो जाए, मौत तेरी नहीं है मेरे हाथों। ओए पहले वार नाली निहत्था गले जख्मी होया कि नहीं? ओए जे कदी शिकार कीते ते तैनू पता होना है, शेर नू जिथों पहली गोली लगती है जख्मी होके गोली वांग उत्थे ही पहुंचदा। पाके सानू फाइल लवा देवे। बिल्कुल ठीक है, खिसक चलिए। चलो मैं तेरी हर गल मनन नु तैयार हां, पर तू मेरे वीर नु छड़ दे। ओ सुन ले ओए, तेरी भैन भी साडी हर गल मन के तेनु बचाना चाहंदी है, ते हुन तू भी साडी गल मन के मौतले तोला कर ले। ओए भैन, ओए ते मेरी मुंह बोली भैन, सखी भैन हुंदी ते मेरे नाल मरती, पर असां इहनू सिर ते मुल भैन बनाया। ओए साडा सिर ला के ना लैक जाइए, ओए असी सिर भी ला देंगे। नहीं दारिया, मेरा वीर ते पागल है, एनु ए नहीं पता। सके वीर दा सिर ते मैं दे चुकी हुई हां, हुन मुंह बोले वीर दा सिर मैं अपने सुहागली नहीं देना। बच्चो आ रजो, पर मेरी एक शर्त है दारिया। ओ बुजदिल जेड़ा मेरे नाल मंगया गया सी, ओनू मेरे सामने कतल करे ते ओदे खून दी मेहंदी मैं अपने हाथों नु ला के तेरे नाल ब्याह करांगी। तो सानू ये भी शर्त मंजूर है, और मैं खरीद के मार सट्टा। आ मेरा बच्चो, मेरे दुश्मन दी सजना दे पुत्र दी बैर ने मां, मैनू दस तेरा सजना दा डर किथे वे? वे पुत्रा ओथे ला जाई, ओ थां दे पैर पैर दे उत्ते मौत दा मुंह खोलिया होया। मैं ओसे मौत दा पता पुछया मां, जिन्ने तैनू ते मारिया नहीं पर तेरे पुत्र ने मुंह खोली बैठी है। वे हुन तू ओथे जाके की करेगा ताजू? वे जूने उस सालिम दारी नाल विआह कर लिया होना है, ते शेरू दे कतल हो गया होना है। मैं उस मकतूल ते लहू नाल अपना लहू ला के आखांगा ओदी लाश नूं। मां, मैं तेरे मोढे नाल मोढा ला के ते जिंदा रह नहीं सकिया शेरिया, ते हुन तेरे तू मरन दा हक अदा कर दित्ते यार। वेले सिर मैनूं पता लग गया ते रब ने तेरी जान बचा ली है। ओए किस कमीने नूं अपनी जान बचण दी खुशी है यारा, सोच ते मैनूं ऐ कि किसे तरह मरन तो पहला मेरी इज्जत बच जाए। बाहर निकल ओए, मुटियारे नाल भी छोटे दिल दिया मालका। अच्छो वे आज मैं तेरे खून च हाथ रंग के दारे शेर नाल विआह करांगी। ओए मैं खरीद के मार सकता। रज्जो दे प्यार दा हक अदा करा। मैं
ਕਰਨ ਨੂੰ ਬਹਿਣ ਬਣਾ ਕੇ ਹੋਈ ਇਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਓਏ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰ ਸਕਦੀ ਓਏ ਜੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈਣਾ ਹੀ ਓਏ ਓਏ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਕੱਟਦਾ ਹਾਂ मां नहीं मुई लाई लग प्यू की आदत मर गई ते बाकी दे साजे अंदर प्यू ही सी ना यार वो अपने पुत्र तो कुर्बान हो गया थानेदार जी हुण तुहाडा हक भी बनता है इन्हां दो मौतां नाल चार जिंदगियां बच गईआं ते दोहरा फायदा किहड़ा प्यो छड्डदा तू फिक्र ना कर चौधरी ऐ बंदा बड़े दिनों तो पुलिस वाले नूं मतलूब सी उहने कई कतल कीते ने नाले तू ते इहनूं गोली अपनी हिफाज़त ते खुद इख्तियारी च मारी है